Hello everyone, my name is Chatriya. I have prepared for polity using Rangarajan sir's material. It is very concise and provides conceptual clarity as well. I am sure that the book which he has written, that is Polity Simplified, will be a one-stop solution for aspirants. Hi, I'm Saranan. I prepared for polity completely using Rangarajan sir's materials. This book, Polity Simplified by Rangarajan sir, is the most simplified book with examples, flowcharts, tables, with previous year questions and examples. It's the best book for civil service aspirants. Polity. Rangarajan sir nadathuvaru. So, polity class la, avaroda class notes matum use panna the syllabus covered. Apart from the unique features of the book, it also has 50 conceptual videos, previous year questions with solved answers, practice questions at the end of each chapter to facilitate your self-assessment, and over and above this, it will have regular updates in the form of documents and videos for current events relating to polity. Thank you. I am Ishita Kishore. I am a graduate in economics from Sriram College of Commerce, Delhi University. I've done my schooling from FU's Bal Bharati School, New Delhi, and ye mera teesra attempt tha. Prelims बहुत ही unpredictable लगा मुझे तीनों stages में, and prelims के लिए आप मेहनत करिए, previous year questions पे बहुत focus करें, जो भी test series आप choose कर रहे हैं उसको PYQs से compare करें, and really try to understand the language, and current affairs के लिए regularly newspaper और कोई भी एक website follow करते रहें. Prelims के sources तीन attempt है, तो बहुत बार change किए हैं, बहुत चीजें try की है, मुझे नहीं पता what is that one magic website, but at the end of the day I can tell you that if you read the newspaper continuously for 1 year, that is really going to help you be aware. एक foundation set हो जाता है और उस पर आप value add कर लीजिए किसी भी एक website को follow करके. बेसिक बुक लिस्ट तो स्टैंडर्ड बुक्स आई थिंक हम सभी करते हैं, पॉलिटी के लिए, ज्योग्राफी के लिए, हिस्ट्री के लिए एनसीईआरटी की, एंड एनवायरमेंट के लिए दो तीन ऑप्शंस थे, बट कोई भी एक किताब उठा लीजिए मार्केट से. मेरा ग्रेजुएशन इकोनॉमिक्स में था, एंड पर मुझे ये देखना था कि मेरी स्ट्रेंथ्स कहाँ हैं. आई फेल्ट दैट आई वुड बी बेटर एबल टू मैनेज अ सब्जेक्ट जहाँ पे राइटिंग स्किल्स और एनालिटिकल स्किल्स आए. Since IR was such a contemporary and interesting subject, I felt that PSIR would be the right choice for me. I think मैंने 2 साल यही analyze किया है कि prelims क्यों नहीं हुआ. तो इसकी इसमें मतलब आप analyze करिए which questions you are getting wrong and क्यों गलती कर रहे हैं. अगर silly mistakes कर रहे हैं वो तो मतलब sin है, तो मेरे 2-3 silly mistakes कम करूँ, वहां पे कुछ marks बढ़ जाएंगे, 2-3 sources बढ़ा दूँ, कोई particular subject है जहाँ पे मैं weak हूँ. तो ऐसे धीरे धीरे करके मैंने अपने weaknesses पे काम किया और अपने paper को बार बार analyze किया. कम से कम 10 बार तो analyze किया है दोनों paper कि मैं क्या गलतियां कर रही हूँ. मैंने बहुत सारी टेस्ट सीरीज यूज की है, कोई एक टेस्ट सीरीज नहीं थी. आप मार्केट में जाके कोई भी टेस्ट देख लीजिए और उसको PYQ से कंपेयर कीजिए कि हाउ क्लोज इट इज टू द UPSC पैटर्न, एंड देन सी व्हाट्स बेस्ट फॉर यू. मैंने अराउंड 90 क्वेश्चंस में हमेशा करती हूँ, तो मे बी 92-93 क्वेश्चंस किए होंगे. मेंस में सिलेबस का हर एक वर्ड उठाइए और उस पर पढ़ लीजिए एक मिनिमम, और मोस्ट इंपॉर्टेंटली स्टैमिना बनाइए. ये 9 एग्जाम आपको 5 दिन में देने हैं एंड इट्स नॉट ईजी फिजिकली ऑल्सो. So I did this exercise 2 times before the actual exam, and by the actual exam I was not tired at all when my optional finished. Syllabus कभी खत्म नहीं होता UPSC में, तो साथ ही syllabus भी करते रहिए, revise भी करते रहिए. Every day is a journey of both studying and revising. I think first reading के बाद आपको पता चल जाता है कि आपको average कितना time लग रहा है, उसको धीरे धीरे कम करते जाइए. But very important is to constantly change your evolve your strategy, not change. If you think something is not working, please let it evolve and find your mistakes and don't be shy on changing your approach. तो मैं हर हफ्ते या हर 2-3 हफ्ते पे मैं अपनी strategy re-evaluate करती थी कि ठीक है ये तो सोचा था, हुआ कितना. I think 3 attempt थे, तो शुरू तो handwritten से किया था, but I felt digital is way more efficient and डिजिटल से आप बहुत इजीली नेविगेट कर सकते हैं. तो कोई भी एक ऐप यूज करिए, इट विल मेक यू वेरी एफिशिएंट एंड इट कीप्स अ लॉन्ग टर्म अप्रोच इन योर नोट्स. सोचते तो मैंने सोचा नहीं था कि इतने 3 साल लग जाएंगे, बट बाय द एंड ऑफ इट आई फेल्ट दैट हैड आई मेड डिजिटल नोट्स इट वुड हैव हेल्प्ड मी मोर. सी देयर इज नो मैजिक फॉर्मूला एंड देयर इज नो बुक जहां से क्वेश्चंस आ जाते हैं. हर बुक आपको एक बेसिक आइडिया दे देती है, तो इतना मत सोचिए कि ये बुक पढ़ने से टॉपर ने क्लियर कर लिया. आपका अपना मतलब बेसिक आइडिया करिए कोई भी एक बुक फॉलो करके उस सब्जेक्ट के लिए,
एंड देन ट्राई टू कीप ऑन एडिंग ऑन कि कहाँ कहाँ उस बुक में मेंशन नहीं था, वो आप गूगल करिए, इतनी सारी वेबसाइट और इतने सारे रिसोर्सेज है, बट यूज इट ओनली सिलेक्टिवली वेर यू नीड सम एक्स्ट्रा हेल्प. इंटरव्यू के लिए द मोस्ट हेल्पफुल थिंग वॉज टू हैव अ वेरी गुड पीयर ग्रुप. आई रियली वॉन्ट टू थैंक देम एंड द काइंड ऑफ सपोर्ट एंड द काइंड ऑफ कॉन्वर्सेशंस वी हैड वर रियली हेल्पफुल इन ट्राइंग टू थिंक टू रियली थिंक अबाउट द थिंग्स दैट आर हैपनिंग अराउंड अस. एंड वो रोज की डिस्कशन से बहुत आसान हो गया था. लास्ट मिनट टिप्स, अब वो वक्त है कि आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पे फोकस करिए, पेपर को समझिए और मोस्ट इम्पोर्टेंटली सी द बेसिक बुक्स, द बेसिक सब्जेक्ट्स लाइक पॉलिटी, इकोनॉमिक्स, ज्योग्राफी, हिस्ट्री. हिस्ट्री, पॉलिटी, इकोनॉमिक्स इज समथिंग वेर यू कैनॉट गो रॉन्ग एंड यू मस्ट ट्राई योर बेस्ट टू गेट दोस क्वेश्चंस राइट. थैंक यू सर. हेलो एवरीवन, मेरा नाम गरिमा है. मैंने इस बार यूपीएससी सीएससी में रैंक 2 प्राप्त की है. सबसे पहले हम ये बात करते हैं कि प्रीलिम्स की इम्पोर्टेंस क्या है इस पूरे एग्जामिनेशन में. दो प्रीलिम्स आपका रैंक डिसाइड नहीं करता, बट प्रीलिम्स विल डिसाइड कि आप मेन्स एग्जाम देंगे कि नहीं, एंड देयरफॉर आपका इंटायर वन ईयर वो वेस्ट होता है या यूटिलाइज होता है, दैट crucially depends on the prelims paper. Now the first thing that we will talk about is the timeline jo maine prelims ke liye follow ki, ya kitne mahine, kitna time sufficient hai prelims ki taiyari karne ke liye. So I would say ki agar aap ek first timer ya ek beginner hain, to at least 6 months exclusive preparation for prelims karni chahiye. This is what I did for my preparation. Maine December January onwards hi prelims ki preparation start kar di thi. बिकॉज सीसैट भी इतना टफ होते जा रहा है, तो आई थिंक आपको 1 month सीसैट के लिए भी लग जाते हैं. तो 5 to 6 months ऑफ प्रिपरेशन एज अ बिगिनर शुड बी प्रोवाइडेड फॉर प्रीलिम्स. उसके बाद डिपेंडिंग ऑन योर लेवल ऑफ कम्फर्ट, ऑन द नंबर ऑफ अटेम्प्ट, आप अपना टाइमिंग खुद डिसाइड कर सकते हैं. नाउ द सेकेंड थिंग दैट वी विल टॉक अबाउट इज द सोर्सेज दैट आई फॉलोड फॉर प्रीलिम्स. तो जो भी सोर्सेज मैंने प्रीलिम्स के लिए फॉलो की वो जनरली टॉपर वीडियोज से इंस्पायर्ड थी, एंड मोस्टली सभी लोग सिमिलर सोर्सेज फॉलो करते हैं. मैं अपने सोर्सेज आपको बता देती हूँ. पॉलिटी के लिए मैंने एम लक्ष्मीकांत बुक को फॉलो किया था. इसके अलावा जो क्लास 11th एनसीईआरटी है फॉर पॉलिटी वो भी मैंने फॉलो किया था फॉर एक्सप्लेनेशन ऑफ टर्म्स लाइक लिबर्टी, इक्वालिटी, फ्रीडम, ये सब. पॉलिटी के बाद जो सेकेंड सब्जेक्ट है वो है इकोनॉमिक्स. अब पॉलिटी और इकोनॉमिक्स का वेटेज ज्यादा है इन प्रीलिम्स, सो इकोनॉमिक्स के लिए मैंने मृणाल सर के नोट्स फॉलो किए थे. एंड थर्ड सब्जेक्ट दैट वी हैव इज एनवायरमेंट. प्रीलिम्स में एनवायरमेंट का रोल बहुत ज्यादा है, एंड दैट्स व्हाई मैंने पीएमएफआईएस की बुक रेफर की थी. अपार्ट फ्रॉम दैट मैंने जो मैपिंग है ऑफ एनवायरमेंट जो कि नेशनल पार्क्स, वेटलैंड्स एटसेट्रा, इनको यूट्यूब चैनल्स के थ्रू कवर किया था. एक परचम क्लासेस है जिसके थ्रू मैंने मेमोरी टेक्निक से वेटलैंड्स और इन सब की मैपिंग लर्न की थी. फोर्थ सब्जेक्ट इज ज्योग्राफी. आई थिंक ज्योग्राफी के ज्यादा क्वेश्चन प्रीलिम्स में नहीं पूछे जाते फॉर द स्टैटिक पार्ट ऑफ ज्योग्राफी, बट जो इस बार प्रीलिम्स में देखा गया कि अलॉट ऑफ क्वेश्चन वर देयर जो कि मैपिंग से रिलेटेड थे, देयरफॉर ज्योग्राफी में स्टैटिक पार्ट कवर करने से ज्यादा इंपॉर्टेंट मैपिंग करना हो चुका है, चाहे वो रिवर्स की मैपिंग हो या फिर प्लेसेज इन न्यूज हो. सो दैट पार्ट शुड बी डन मोर रिलीजियसली क्योंकि उससे आपको काफी मार्क्स मिल सकते हैं. आई थिंक साइंस एंड टेक हमारे पूरे प्रीलिम्स का एक अनसंग हीरो है. साइंस एंड टेक से 12 to 13 क्वेश्चन आर बींग आस्ड, और अगर हम उसको कैटेगोरिकली डिवाइड कर सके तो दो एस्पेक्ट में क्वेश्चन पूछे जाते हैं. एक जो कंटेम्प्रेरी टॉपिक्स है साइंस के न्यूज में जैसे कि क्वांटम टेक्नोलॉजी या फिर कोई स्पेस मिशन, एंड जो सेकंड पार्ट है वो है बायोमेडिकल, बायोटेक्नोलॉजी, हेल्थ वाला पोर्शन. सो फॉर द बायोटेक एंड हेल्थ पोर्शन मैंने एसेंशिया बुक को रेफर किया था विच इज फ्रॉम यूनिक पब्लिकेशन. उस बुक में दो इट्स अ 500-page बुक, आई ओनली रेफर टू 60 to 80 पेजेस ऑफ दैट बुक जो कि बायोटेक्नोलॉजी और हेल्थ एस्पेक्ट को कवर करता है. जो दूसरा पोर्शन है विच इज द टेक्नोलॉजीज इन न्यूज, वो सिर्फ और सिर्फ PT365 विजन के एनुअल कंपाइलेशन से मैंने कवर किया था. सो दिस इज अबाउट साइंस. इवन वो लोग जो कि साइंस बैकग्राउंड से हैं, आई वुड से कि ये बहुत ही एक इजी फ्रूट है, इजी लो हैंगिंग फ्रूट है जो आप इजिली कैचअप कर सकते हैं. एंड फॉर नॉन साइंस बैकग्राउंड पीपल ऑल्सो यू कैन यूज वीडियोज फ्रॉम टेडेड जो कि टेक्नोलॉजीज लाइक कार टी सेल थेरेपी को बहुत इजिली एक्सप्लेन करता है, एंड द नॉलेज दैट यू गेन रिमेन्स इन योर मेमोरी फॉर अ लॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम. सो दिस इज व्हाट आई डिड फॉर साइंस. नाउ द थर्ड थिंग दैट वी विल टॉक अबाउट इज प्रायोरिटी ऑफ सब्जेक्ट व्हाइल प्रिपेयरिंग प्रीलिम्स. तो आई थिंक सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंस जो आपको देना चाहिए वो होगा फॉर सब्जेक्ट्स लाइक पॉलिटी, इकोनॉमी एंड एनवायरमेंट.
एंड इवन एंशियंट हिस्ट्री को आप थोड़ा ज्यादा प्रायोरिटाइज कर सकते हैं एज कम्पेयर टू मॉडर्न हिस्ट्री, क्योंकि गिवन द नंबर ऑफ क्वेश्चन जो एंशियंट हिस्ट्री से बढ़ते जा रहे हैं मॉडर्न हिस्ट्री से थोड़े कम होते जा रहे हैं. एंड द फोर्थ इन प्रायोरिटी वुड बी सीसैट. आप उसको थोड़ा ज्यादा प्रायोरिटाइज करें दैन सब्जेक्ट्स लाइक आर्ट एंड कल्चर ऑल्सो बिकॉज इट इज सो इम्पॉर्टेंट. सो द नेक्स्ट थिंग विल टॉक अबाउट इज प्रीलिम्स में स्टैटिक सब्जेक्ट वर्सेज करंट अफेयर्स किसको ज्यादा इंपॉर्टेंस दें. आई थिंक करंट अफेयर्स का रोल है प्रीलिम्स में, बट जो स्टैटिक सब्जेक्ट है यू कैन बैंक अपॉन देम, क्योंकि कितना भी डिसरप्टिव पेपर होगा उसमें स्टैटिक पोर्शन वुड ऑलवेज बी मोर देन द करंट अफेयर पोर्शन. बट जो भी स्टैटिक पोर्शन है उसको एक एनालिटिकल बेंड ऑफ माइंड से पढ़ना ज्यादा इंपॉर्टेंट हो चुका है अब, बिकॉज इवन इफ यू लुक एट दिस ईयर्स पेपर तो उसमें जो पॉलिटी से भी क्वेश्चन पूछे गए दे आर इंस्पायर्ड फ्रॉम स्टैटिक ओनली. अगर हम बात करें द क्वेश्चन फ्रॉम whichever asked from Rajya Sabha या जो reverse के questions हैं वो सब static inspired questions हैं. बस ये है कि आप उसको थोड़ा और Google करें, maybe उसको maps पर देखें तो आपको ज्यादा cost benefit ratio मिलेगा. Next thing that we'll talk about is current affairs को कैसे cover करना है. मैंने जो किया था I read the Hindu all throughout the year and prelims के कुछ टाइम पहले I used to do current affairs compilation PT365 from Vision IAS. एंड उन कंपाइलेशन को आई यूज टू डू स्पेसिफिकली फॉर सब्जेक्ट्स लाइक साइंस एंड टेक, क्योंकि उसका कॉस्ट बेनिफिट सबसे ज्यादा मैक्सिमम है. सेकेंड आई वुड डू इट फॉर इकोनॉमी एंड आई वुड डू इट फॉर एनवायरमेंट एंड इंटरनेशनल रिलेशंस. फॉर सब्जेक्ट्स लाइक आर्ट एंड कल्चर मुझे उतना टाइम नहीं मिलता था, उसका कॉस्ट बेनिफिट उतना ज्यादा नहीं है. इवन फॉर पॉलिटी आप जो पॉलिटी का PT365 है आप उसका स्टैटिक पोर्शन देखिए उसमें जो भी प्रोवाइडेड है एंड जो भी करंट अफेयर है उससे रिलेटेड स्टैटिक को जाकर के लक्ष्मीकांत से मेबी एक बार फिर से रिवाइज कर लें, दैट इज मोर हेल्पफुल. सो दिस इज हाउ आई डिड करंट अफेयर्स फॉर प्रिलिम्स. नेक्स्ट वी विल टॉक अबाउट द रोल ऑफ करंट अफेयर मैगजीन्स. तो जनरली क्या होता है हमारे इनिशियल अटेम्प्ट्स में वी गिव मोर फोकस ऑन करंट अफेयर्स. ये मैंने भी अपने फर्स्ट अटेम्प्ट में किया था, डिफरेंट डिफरेंट मैगजीन से करंट अफेयर्स को कवर करती रही, बट उसका रोल उतना ज्यादा है नहीं क्योंकि यू डोंट नो द काइंड ऑफ क्वेश्चंस जो करंट अफेयर्स से पूछे जाएंगे. तो इट्स बेटर कि आप स्टैटिक को ज्यादा फोकस करें, करंट अफेयर्स को थोड़ा कम फोकस करें. उसको कवर करने के लिए वन स्टॉप सोल्यूशन फॉर मी वॉज PT365 एंड द टेस्ट सीरीज दैट फॉलोड. द नेक्स्ट थिंग वील टॉक अबाउट इज जो न्यू टाइप ऑफ पेपर आ रहा है उसमें क्या ऐसा नया चीज है जो हमें फोकस करना चाहिए. आई थिंक रीडिंग इंटरनेशनल रिलेशंस एंड प्लेसेस इन न्यूज हैव बिकम इंडिस्पेंसिबल. ये चीज पहले हम लोग इग्नोर कर देते थे क्योंकि मैक्स टू मैक्स एक या दो क्वेश्चन पूछे जाते थे, बट दिस टाइम इन द पेपर दिस हैज बिकम अ वेरी इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट. तो इस चीज को हम लोग फोकस कर सकते हैं. प्लेसेस इन न्यूज को कवर करने का एक सिंपल तरीका है, या तो आप कोई भी एनुअल कंपाइलेशन ऑफ प्लेसेस इन न्यूज को रेफर करें या फिर एज एंड व्हेन द वो न्यूज में आ रहे हैं आप उसको खुद से एटलस में मैपिंग करें. एक बार वर्ल्ड मैपिंग कर लेना इज अ गुड एक्सरसाइज, क्योंकि आप एक बार उसको कवर कर लेते हैं तो हर अटेम्प्ट में आप उसको इजिली रिवाइज कर सकते हैं. द नेक्स्ट थिंग दैट वील टॉक अबाउट इज सीसैट. CSAT is has become very important क्योंकि आप इस game में altogether रहेंगे कि नहीं is being decided by CSAT now. तो being from a non-maths background मैंने कैसे CSAT cover किया I'll tell you. So I relied on reading comprehension more than I did on mathematics portion. So how did I prepare CSAT का part of reading comprehension? मैंने UPSC के previous year comprehensions और उनके official answer keys पर focus किया. एंड जो CSAT में रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन पूछा जाता है इट्स डिफरेंट फ्रॉम कैट और एनी अदर एग्जामिनेशन, तो वो कॉम्प्रिहेंशन यहाँ यूजफुल नहीं है ज्यादा. द सेकेंड थिंग इज रीजनिंग. तो जो रीजनिंग में टॉपिक्स है लाइक सिलोजिज्म, ये टॉपिक्स या फिर ब्लड रिलेशन, दे कैन बी इजिली कवर्ड फ्रॉम एनी यूट्यूब चैनल. मैंने एक करियर राइड करके एक यूट्यूब चैनल है वहां से इसके टिप्स ट्रिक्स करके सॉल्व किया कि किस तरीके से आई विल बी एबल टू सॉल्व इट एक्यूरेटली इन अ लेसर अमाउंट ऑफ टाइम. तो रीजनिंग कर लिया बिकॉज उसको कंपैरेटिवली मैथ्स से इजी लगा वो मुझे. एंड द थर्ड थिंग दैट आई डिड वाज मैथमेटिक्स. उसमें से मैंने सिलेक्टिव चैप्टर्स पिकअप कर लिए, फॉर एग्जांपल प्रॉफिट एंड लॉस, रेशियो प्रोपोर्शन, HCF, LCM, age, these were chapters that could be easily done as compared to permutation, combination, probability, जो मुझे लगा ये chapters बहुत मेहनत करने के बाद भी accuracy नहीं आ सकती है. So even if you are from a non-maths background, सबसे पहले तो UPSC CSAT papers को analyze करना है कि वो किस chapters पर ज्यादा focus कर रहे हैं and then उन chapters को proper time दे करके उसको cover करना है because CSAT has become very important these days.
Last thing that we'll talk about is the importance of mock and mock test series in prelims. Agar aap ek first timer hai, so I think the importance of mocks is more, because what do mocks actually help you do? A, it helps you revise your syllabus better. Aapko pata chal jata hai ki aapne jo bhi padha hai, aapki recall capability kitni hai, aapko kitna achche se samajh mein aa raha hai. सेकेंड, आप यूपीएससी एग्जामिनर के ऑप्शन सेटिंग की मेंटालिटी को देख पाते हैं. नाउ बिकॉज द पैटर्न हैज चेंज्ड, लास्ट ईयर भी ओनली वन पेयर ओनली टू पेयर टाइप ऑफ ऑप्शंस थे, जहां पर एलिमिनेशन टेक्निक इज नॉट गोइंग टू वर्क. तो आपको ये ओनली वन पेयर और ओनली टू पेयर टाइप के टेस्ट मिल जाएंगे मार्केट में, बिकॉज दे आर ऑल्सो अपडेटिंग देमसेल्व्स एज पर द डिमांड ऑफ द क्वेश्चन. सो आपको उस तरीके से अपने ब्रेन को फंक्शन कराना है कि आप वो टाइप के क्वेश्चन कैसे सॉल्व कर पाते हैं. Second, it will help you in analyzing the number of questions that you would attempt. I generally attempted 80 to 85 questions, but now given the unpredictability, I think attempting on a higher side would be better. So somewhere around 85 is a minimum that I think you should attempt in this paper. And third thing that mocks help you is decide your strategy on the day of exam. Ki main first reading mein kitne questions karunga, second reading mein kitne questions karunga, and then finally, agar mujhe maximum number of questions mere 50 to 60 hi hue hain after first and second reading, how much is the amount of guess that I take and what is my accuracy when I take those guesses? The last tip that I would give on the day of your prelims examination, this is something that I did not do in my first attempt. Prelims examination में GS paper 1 देकर आने के बाद जो 2 hours बचते हैं, that is a very crucial time. आप panic में होते हैं कि आपका पहला paper कैसा गया, there are a lot of reactions जो आपको online telegram पर मिलेंगे, when you talk to people on the center you will get. So I think stay away from everything, अपना phone ना use करें उस 2 घंटे में, maybe focus only on your CSAT paper, कुछ basic formulas revise कर लिया, या maybe 2-3 questions solve भी कर लिया, ताकि आप उस solve करने वाले एटीट्यूड में आ जाए उस पॉइंट ऑफ टाइम पे. प्रीलिम्स के लिए आई वुड ऑल्सो लाइक टू डिस्कस द एग्जाम हॉल डे स्ट्रेटजी. एक दिन पहले क्या करना चाहिए, एग्जाम के दिन आपका क्या एटीट्यूड होना चाहिए. तो वन डे बिफोर द एग्जाम नेचुरल होती है बहुत एंजाइटी होना. आई थिंक तीनों स्टेजेस में सबसे ज्यादा एंजाइटी मुझे प्रीलिम्स के टाइम पर होती थी, एंड इट इज वेरी नेचुरल क्योंकि प्रीलिम्स बहुत अनप्रिडिक्टेबल है. तो मेरी स्ट्रेटजी बस यही थी कि 8 या 9 बजे आई स्लीप, एंड अच्छा गुड 8 hours ऑफ स्लीप में ले सकूं, सो दैट आई वेक अप एट 5:30. ऑल्सो वन डे बिफोर द एग्जाम आपको क्या रिवाइज करना चाहिए. सो आई यूज टू रिवाइज सब्जेक्ट्स जो मुझे लगता था कि बहुत बार पूछे जा सकते हैं. सो आई वुड रिवाइज समथिंग फ्रॉम पॉलिटी. तो 2 या 3 घंटा का भी पॉलिटी देख लिया, एंशियंट हिस्ट्री देख लिया और मैपिंग देख लिया. दीज वर द 3 things दैट आई यूज टू सी जस्ट बिफोर गोइंग इन टू द एग्जाम हॉल. और उस दिन फिर सुबह 5:36 आप जब भी उठो एंड चेक योर डॉक्यूमेंट्स, यू हैव योर फोटोग्राफ, यू हैव योर एडमिट कार्ड, आपने अपना सेंटर 2-3 बार क्रॉस चेक किया है, मे बी एक बार हो सके तो वन डे बिफोर यू कैन गो एंड विजिट योर सेंटर ऑल्सो. आपके पास एक क्लियर ट्रांसपेरेंट वाटर बॉटल होनी चाहिए, एक वॉच होनी चाहिए विच इज नॉट अ डिजिटल वॉच, ताकि वो उसको डिक्लाइन नहीं कर पाए. These are some essentials that you should definitely check. और जब आप वहां जाए रीच ऑन टाइम, अपने सीट पर जाकर बैठे, रिलैक्स फॉर 10 मिनट्स एंड जो भी भगवान का नाम लेकर और वट एवर यू वॉन्ट टू स्टार्ट योर पेपर, अपना पेपर स्टार्ट करें एंड गिव योर 2 hours, यूटिलाइज दम वेरी इफेक्टिवली. वट आई डिड, मैं इनिशियल 40 मिनट्स में फर्स्ट रीडिंग करती थी पेपर का. फर्स्ट रीडिंग में 2 चीजें करती थी, जो क्वेश्चन बहुत ही श्योर है कि ये तो डेफिनेटली करेक्ट है, आई वुड टिक मार्क देम कि ये क्वेश्चन ये ऑप्शन, और जो क्वेश्चन एकदम भी नहीं आता आई वुड ऑल्सो क्रॉस देम कि ये नहीं करना. दिस इज 2 things दैट आई डिड इन माय फर्स्ट रीडिंग. तो प्रिलिमिनरी वो 100 questions फिल्टर आउट हो गए. आई वुड नॉट सर्कल देम इस पॉइंट ऑफ टाइम पे, तो अभी मैंने OMR पे सर्कल नहीं किया. फिर आई विल डू माई सेकेंड रीडिंग अप्रोक्सिमेटली 30-40 मिनट्स लेकर के फिर से. उसमें आई ट्राई टू डू क्वेश्चन जिसमें मुझे थोड़ी श्योरिटी है या 30-40% चांसेस है कि वो गलत हो सकते हैं, बट देन मेजोरिटी चांस है कि वो सही हो जाएंगे. एंड ये दोनों फर्स्ट और सेकंड रीडिंग मिलाकर कुछ 50-55 क्वेश्चंस आई विल डू. और उसके बाद जब 1 hour 10 minutes या 20 मिनट्स हो गया, आई विल गो एंड सर्कल देम इन द OMR. OMR में सर्कल बहुत ही ध्यान से करना है एंड इतना अच्छे से करना है कि एक भी क्वेश्चन गलत नहीं हो, बिकॉज बहुत मुश्किल से यू हैव बीन एबल टू रीच 50-55 क्वेश्चंस विद एक्यूरेसी. यू कैन नॉट अफोर्ड टू लूज 1 question हियर. इसके लिए आपको बहुत प्रैक्टिस करनी पड़ेगी पहले. जो थर्ड रीडिंग होगी मेरी फाइनल रीडिंग, वो लास्ट की 40 मिनट्स में, उसमें आई ट्राई टू रीच की 55 से मैं 85 तक पहुंच जाऊं. ये 30 question करने के लिए आई वुड रीड 1 question वेरी केयरफुली और थोड़ा सा गेस वर्क करके,
और साइमल्टेनियसली आई वुड फिल, क्योंकि इसमें कोई गारंटी नहीं है कि आपको 40 मिनट्स कब खत्म हो जाएंगे और फिर आपको OMR फिल करने का टाइम मिलेगा कि नहीं मिलेगा. सो इन द लास्ट रीडिंग आई वुड डू वन क्वेश्चन, आई विल फिल इट साइमल्टेनियसली इन द OMR शीट, और लास्ट लास्ट तक जब 82-85 पर मैं रहती थी जनरली, तब तक टाइम भी फिनिश हो जाता था एंड आई वुड बी डन विथ माई OMR शीट ऑल्सो. दिस इज वॉट आई डिड फॉर द फर्स्ट पेपर. फिर 2 घंटे का ब्रेक होता था, इन द ब्रेक आई वुड ट्राई टू रिवाइज CSAT, मेरे जो भी फॉर्मूलाज होते थे एंड इम्पॉर्टेंट थिंग्स, फॉर एग्जाम्पल कोई भी 1-2 क्वेश्चन सॉल्व कर लिया प्रपोर्शन का या फिर परसेंटेज प्रॉफिट एंड लॉस का, कि बस वो रिफ्रेश हो गया कॉन्सेप्ट मेरे दिमाग में. एंड देन CSAT में आई फर्स्ट स्टार्ट विथ डूइंग मैथ्स एंड रीजनिंग, जितना एक्यूरेसी से वो हो पाया वट एवर द नंबर ऑफ क्वेश्चन. एंड देन इमीडिएटली जब मेरे 1 आवर बचते थे, आई वुड गो टू रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन, क्योंकि वो मेरा स्ट्रेंथ एरिया था, एंड आई ट्राई टू अटेम्प्ट एज मेनी क्वेश्चन एज आई कैन. CSAT में आई टू अटेम्प्ट लिटिल लेस नंबर ऑफ क्वेश्चन, मैं मैक्सिमम 45 क्वेश्चन अटेम्प्ट करती थी CSAT में, बट आई ट्राई टू डू इट विथ एक्यूरेसी. और CSAT में क्वेश्चन 80 ही होते हैं, सो मोस्ट ऑफ द पीपल स्टार्ट फिलिंग इट नीचे से. तो डिस्पाइट OMR में 100 तक दिया होता है, आपको ध्यान रखना है कि क्वेश्चन नंबर ऑफ क्वेश्चंस आर 80 ओनली. सो दीज आर सम थिंग्स दैट यू कैन कीप इन माइंड एंड दिस इज इट. थैंक यू. हेलो, माय नेम इज उमा हारथी. आई हैव सिक्योर्ड ऑल इंडिया रैंक 3 इन UPSC सिविल सर्विसेज एग्जामिनेशन 2022. आई डिड माय BTech इन सिविल इंजीनियरिंग फ्रॉम IIT हैदराबाद. I graduated in 2017 and since my graduation, I have been preparing for this examination. Coming to the strategy, I do not have any single formula to sum up my strategy. I would say understanding the demand of the exam and making small improvements everywhere and also practicing a lot because it's a competitive exam would summarize my strategy. Coming to the prelims exam, I believe for prelims, practice is the most important thing. After finishing my basic textbooks, which are generally referred by all the students, I used to emphasize a lot on writing mock tests. I used to solve nearly 60 to 70 mock tests before every prelims. This helped me ensure that I'm able to practice a lot of techniques and revise in a very efficient manner. Coming to the main strategy, I struggled for a while to secure better marks in mains. So what I emphasized this time was presentation of my answers. I started writing in a brief manner in bullet points and I included a lot of examples which I feel add value to whatever we are trying to explain. I had prepared introductions and conclusions beforehand for all the syllabus topics and I used them in the actual exam irrespective of what question was asked on that particular topic. My introduction and conclusion remained the same. And secondly, practicing a lot. So I wrote nearly 25 to 30 full length tests before appearing for the mains examination. So I would say these small value additions and presenting your answer in a good way, because the person who's checking your paper should feel like reading your answer and awarding marks. This should be your mindset as well. So present your answers well and practice a lot. Whatever you think of doing in the actual exam, you should have implemented it again and again in the mock tests, so that when you go to the actual exam, you're on a autopilot mode, just executing perfectly. Talking about answer writing, the first and the foremost thing is to address the demand of the question. So unless the demand of the question is met, marks will not be given. And secondly, even when you are writing in a way the demand is fulfilled, you have to also make sure that you're presenting it well. So earlier I used to write in a paragraph kind of format or not have any format per se. So this time around I changed that. Like I mentioned before, I started writing in bullet points. I tried to include a lot of examples. I tried to make diagrams whenever I can. I used flow charts, all the regular stuff that you keep hearing. But I made sure that I was doing these in each and every answer. I basically prepared introductions and conclusions well before. So for every syllabus topic, I had these introductions and conclusions. And this actually helped me improve my speed in the final exam as well, because when let's say if a question is coming from separation of powers, my introduction and my conclusion were already ready. So no matter what the question was, I will address the demand in the body,
but my introduction and conclusion are already decided and I used to finish them in just a matter of seconds. I think making notes is extremely important for this exam. At least I felt that it can make or break things. So how do you make notes? Focus on the syllabus points. See, all we have to do is prepare as per the syllabus. So let's say if the syllabus has a point called separation of powers, then try to make one A4 size sheet notes on this. So how do you go about making notes? So you can start with some simple questions such as, what is separation of powers? Why is it important? What are the recent judgments on separation of powers? What are some of the challenges that this separation of powers doctrine has seen in the recent times? And do we have any suggestions for committees to improve this idea or this its implementation in the country? And some conclusion at the end. Whenever you pick a topic from the syllabus, try to ask, like, what would anybody who looks at this topic ask? So post some 4 or 5 questions and try to make sure that you're finding answers to these 4 questions in a very brief way. So this is how your notes should be. And do not make notes textbook wise. I would say always make notes syllabus points wise, especially for mains, and keep it very concise. If your notes is long and large, you cannot revise it. So stick to one syllabus point, one A4 size sheet. This is what worked for me. So I think this should be fine. Coming to timetable, it's very important to utilize your time properly. We don't have to spend 10 or 15 hours to study, but whatever hours we are putting in, we have to make sure that we are getting like quality amount out of it. I used to plan extensively. I had macro plans for month wise. I also had micro plans, which went as low as like hourly plans. And I had targets for every day. So I made sure that I'm finishing these targets. So I like to study early in the morning. So I used to start my day in the morning and start studying until evening or so, taking small breaks in between. And by evening, I used to stop studying. And then after that, I used to go play badminton or go for a run or sometimes do yoga or cook. So all these extracurricular activities helped manage my stress better and also helped me focus better the next day morning when I sit to study. So I would say it's not the hours that are important, but make sure you know what you're doing in how many ever hours that you're putting in. So that clarity is very important. So plan well and execute your plan well. Have doable targets and make sure you also have a good peer group so that you can hold each other accountable for your daily targets. Some of the do's and don'ts in this examination. First, let's talk about do's. First thing, please understand the demand of the exam. Do not jump in without understanding the demand of the exam or having a strategy. That way, it will take you very long to clear the exam. Secondly, have a good peer group. You can share the burden of making notes and all other things. You can hold each other accountable. And third, have a sense of balance. So you don't have to study for 16 hours a day. 7 or 8 hours is more than enough. And try to invest the rest of the time in productive activities such as sports or your hobbies. This way you'll have a sense of balance. You'll be a happy person. And secondly, coming to the don'ts. The first don't is, do not read too much. Please, you focus on syllabus and previous year's questions. Anything outside this is none of our business. So read only how much ever is needed, nothing more, nothing less. And secondly, do not ignore your emotional well-being. This process tends to take time for many. So and dealing with failures, dealing with setbacks will take a toll on your emotional health. So pay attention to your emotional hygiene. Try to read some self-help group, self-help books, or open up with your friends and family so that you're not under a lot of pressure. Do not feel pressurized. This is just an exam at the end of the day. You may clear it, you may not clear it. So just give your best and please do not forget that it's just an exam. It's only an exam. So it is my 5th attempt. That means I failed several times before reaching this rank 3. So it is quite normal to have lows.
In fact, I faced such lows on a daily basis. I used to feel underconfident. I used to question my own abilities. I also questioned my choices, career choices, as to why I was here, why was I not doing something else. And I used to compare myself with those around me who are progressing in whatever fields that they have chosen. This is all very normal, but just keep telling yourself that you're here for a reason. Working for something you're passionate is a success in itself. So keep reminding yourself of that. And secondly, to manage the lows, have a good peer group, because that way you can share whatever you're feeling. They will understand because they are also in the same process. Try to open up with your family. In my case, it was my family's unconditional support and belief in me that led me forward and which helped me move through my lows. So I would say, please open up with your family, open up with your friends, so that they can support you whenever you're feeling low. As long as you do not share what you're feeling, nobody else can understand what you're going through and come for help. So please open up, and it's nothing wrong to fail. I failed so many times. It's high time that we normalize failures. As long as we are learning from our failures, we are just in the right direction. So keep working hard. Perseverance is a thing, and do persevere. I do not think coaching is necessary for this examination. Anybody can prepare by their own if you understand the demand of the exam. So we have syllabus, we have previous year's questions. These two are more than enough to understand what this exam is and what it is demanding from whoever is preparing for the examination. Once you catch the demand of the exam, then you do not need somebody else's support to understand the demand of the exam. But practice tests or mock tests and etc., yes, we can take support from any coaching institute. So to sum it up, I would say coaching is not necessary, but if you feel that you need some external support at any point of your preparation, you may go ahead and take, but be very conscious. It has to be your own strategy, your own independent strategy. You have to be moving based on that strategy. You cannot just get influenced by whatever gyan you're getting from outside. So if you're conscious of that, then you will thrive whether inside coaching or outside coaching. For those who are preparing for the examination, here's something I learned that you might find useful. First, please understand the demand of the exam. Understand what the exam requires, each stage requires. Evolve a strategy. Listen to how many of your topper videos you want, but find a common denominator and evolve a strategy of your own. Only after understanding the exam, evolving the strategy, you should step into the preparation. Otherwise, you'll be stuck in the cycle for too long. Secondly, have a sense of balance. This is an exam at the end of the day. Do not forget that. So try to have a life outside this exam as well. So develop good hobbies or whatever hobbies you have and pursue them sincerely. Maintain your physical health and mental health. All of these are very important to succeed. And thirdly, persevere. Do not give up. In this examination, it can happen that despite giving your best, you may not be seeing results in the first few attempts. But don't worry, just continue working hard and you will see success if you are sincere in your preparation. So these are some of the things that I learned, and I think they may be useful to you as well. Coming to the optional, I would like to emphasize a bit more here. In my initial attempts, my optional was geography. However, I could not get marks in geography for whatever reason. So I switched to anthropology in this attempt. So this is my first attempt with anthropology as the optional. So I will tell you what mistake I did earlier while choosing optional. So I did not go through different optionals and try to understand, which suits my interest or in which subject that I can put more hours in. I did not do any of the groundwork. Right away, I just thought geography would be a good option and went for it. Please don't do such a mistake.
What I'm trying to say is, while selecting an optional, please be very conscious, go through the syllabus of different optionals and try to evaluate for yourself. Am I interested in the subject? Can I put so many hours in this subject? How direct are the questions being asked? How long is the syllabus? Can I finish it in whatever time I have? Do I have material or textbooks available for this particular optional? Do I have a peer group in this optional? Do I have support of or any guidance for this optional? All these aspects should be taken into consideration while selecting an optional. Because optional score, if you score well in optional, your rank will be very good. So try to be very, very conscious and deliberate while choosing an optional. Don't just take optional based on what the trend is or what everybody is saying. See what suits your interests, what suits your understanding. So based on that, pick an optional very carefully and invest maximum amount of time in optional. You will be rewarded if you invest time in optional. Coming to test series for mains or even prelims for that matter, any test series is fine. The point is you have to write a lot of them and practice. So by lot, I mean for mains, maybe 20-25 tests should be fine. So pick any test series and consistently go through the entire cycle of their test series and try to learn from your mistakes, so whatever they're pointing out, you know, improve here, improve there. Work on those inputs. If you're not working on those inputs, even if you write like 60-70 tests, that is useless. So pick any test series and finish all the tests of their test series and try to learn from your mistakes. So these are some of the insights that I have developed over the years. I hope you may find some of them useful. If you find them useful, please incorporate in your preparation. Thank you. हेलो आई एम स्मृति मिश्रा. मेरी यूपीएससी सिविल सर्विस परीक्षा में चौथी रैंक आई है. ये मेरा तीसरा अटेम्प्ट था. मैं पहले दो अटेम्प्ट में प्रीलिम्स क्वालिफाई नहीं कर पाई थी. प्रीलिम्स की प्रिपरेशन के लिए सिंस मैं दो बार असफल रही हूँ, तो पहले मैं मार्क्स बताती हूँ कि मेरे प्रीलिम्स में कितने आए थे पहले दो अटेम्प्ट में. तो जीएस में 2020 में जब मैंने पहला अटेम्प्ट दिया था, उसमें जीएस में 72 आए थे और सीसैट में 70 आए थे. तो जीएस की प्रिपरेशन वो बेसलाइन प्रिपरेशन नहीं थी जो एक रिक्वायर्ड होती है. फिर मैंने 2021 में जब अटेम्प्ट दिया तो मेरे जीएस में 120 आए थे और सीसैट में 63 आए थे. इस बार मैंने सिंस फॉरेस्ट्री का भी भरा है तो मुझे प्रीलिम्स के मार्क्स नहीं पता, बट अराउंड 95-96 होंगे. फर्स्ट अटेम्प्ट के बाद ये रियलाइज हुआ था कि एक बेसलाइन लेवल ऑफ प्रिपरेशन चाहिए जो सब बच्चे करते हैं, जो जो क्वालिफाई करते हैं. वो लेवल मेरे अंदर मिसिंग था. तो उसको तैयार करने के लिए सबसे पहले तो मैंने कमियां देखी, पहले आइडेंटिफाई किया कि प्रॉब्लम कहाँ आ रही है. तो मैंने देखा कि जो बहुत मामूली सवाल होते हैं, और मैं मामूली इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि वो सीधे बुक से आते हैं, जो मामूली सवाल होते हैं मैंने उसमें गलतियाँ की थी. वो सिंपल मिस्टेक करना कोई अफोर्ड नहीं कर सकता इतने बड़े एग्जाम में. तो वो वाली जो मिस्टेक्स थी उसको क्लैरिफाई करने के लिए मैं बेसिक बुक्स पे गई. मैंने एनसीईआरटी उठाई, एनसीईआरटी पढ़ी, एनसीईआरटी दो तीन बार पढ़ी, उसके बाद जो स्टैंडर्ड बुक्स होती हैं वो पढ़ी. जब मैं दो तीन बार पढ़ी उसके बाद मैंने नोट मेकिंग स्टार्ट की. ये नहीं कि मैं पढ़ते पढ़ते पहले ही तुरंत ही, मैं भले ही लिख लिख के कोई वर्ड्स लिख लिख के पढ़ते वक्त, बिकॉज वो फीलिंग आती है पढ़ते वक्त कि आप लिख रहे हो, तो मैं भले ही लिखती थी लेकिन वो नोट्स नहीं बनाना होता था, वो अलग तैयारी होती थी. बट मैं जैसे प्रीलिम्स एग्जाम के पहले जो मैं रेफर करूंगी, जो वो वाले नोट्स होते थे वो मैं तीसरे चौथे रीडिंग के बाद ही बनाए. तो ये एक बहुत बड़ा सवाल होता है कि पढ़ते वक्त लग रहा है सब चीज़ इम्पॉर्टेंट है. ऐसा नहीं है. आपको इम्पॉर्टेंट इसलिए लगता है क्योंकि आपको वो फेमिलियरिटी नहीं है उस टॉपिक से. जब आप फेमिलियर हो जाते हो तो अपने आप चीज़ें आसान हो जाती हैं, और जो सिर्फ याद रखने वाली चीज़ें होती हैं, कुछ कुछ कीवर्ड्स हैं जैसे हिस्ट्री हो गए या फिर ज्योग्राफी हो गए, वो जो कीवर्ड्स होते हैं वो सिर्फ आपको वो देख के पूरा टॉपिक याद आ जाता है. तो आपको सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है कि आप नोट मेकिंग आप ऐसे ही करें. फिर उसके साथ साथ आप जो पढ़ रहे हो और जब आप अटेम्प्ट करते हो, तो आप एक चैप्टर पढ़ रहे हो उसके साथ ही
उससे रिलेटेड प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चन सॉल्व करिए। मैंने इसके लिए 2-3 ऐप्स हैं वो इंस्टॉल किए थे, बिकॉज बहुत इंस्टिंक्टिवली होता है कि हम अपना तुरंत फ़ोन उठा लेते हैं, तो फ़ोन हाथ में हमेशा रहने के कारण उसको अब आप पॉजिटिवली कैसे यूज़ कर सकते हैं। 2-3 ऐप्स हैं जो प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चन बेस्ड हैं, कोई रैंडम टेस्ट सीरीज नहीं है वो एक नॉलेज ऐप है, उसमें सिर्फ PYQ सेगमेंट में, और कुछ रिकमेंड नहीं करती उस ऐप में, एक PYQ सेगमेंट क्योंकि उसमें एक्सप्लेनेशंस भी हैं। बाकी एक UPSC प्रेप करके ऐप है, ये दोनों ऐप्स मैंने इंस्टॉल किए थे, और मैं सिंस मैं कॉलेज भी जाती थी तो मेट्रो में सॉल्व करते हुए, आपको प्रीवियस ईयर्स की एकदम थरो नॉलेज होनी चाहिए, आप वो अफोर्ड नहीं कर सकते। इनफैक्ट काफ़ी प्रीलिम्स का जो प्रिपरेशन होता है, काफ़ी सारा चीज़ें वो आपको प्रीवियस ईयर्स पे बेस्ड होता है, क्वेश्चंस खुद खुद रिपीट होते हैं इकोनॉमिक्स में, तो क्वेश्चन मैंने खुद ही देखा है अपनी आंखों से रिपीट होते हुए 21 और 22 में। साथ ही साथ थीम्स जो होते हैं वो कभी चेंज नहीं होते हैं, सेम थीम पे सवाल आते हैं, साइंस एंड टेक में ऑप्शन को लेकर एक नया सवाल बना देते हैं, तो बहुत इंपॉर्टेंट है कि प्रीलिम्स में जो PYQ हैं, अगर आप देखें सवाल देखें और तो आपको पता चल जाए कि नहीं ये प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चन है और वो आप गलत नहीं कर सकते। जब आप तो मैंने इसके लिए जो वो वाली प्रैक्टिस होती है, तो मैं रोज़ 50 सवाल सॉल्व करती थी मंडे टू फ्राइडे, सैटरडे संडे में CSAT प्रैक्टिस करती थी, संडे इनफैक्ट मैं फुल लेंथ टेस्ट देती थी, एक बेसिक बेसलाइन प्रेपरेशन, वो एक डिसिप्लिन ज़रूरी है। और कंसिडरिंग कि मेरे लिए बहुत बड़ा वो था सिर्फ 72 मार्क्स लाना पहले अटैम्प्ट में, तो मैंने बहुत ही ज़्यादा मेहनत की थी कि जो वो है एक सिंसियरिटी और एक रिस्पेक्ट डिजर्व करता है प्रीलिम्स, आपको एकदम बच्चों की तरह पढ़ाई करनी होती है, जैसे अगर आप रिवर्स याद कर रहे हैं या फिर आप माउंटेन रेंजेस याद कर रहे हैं, तो अपनी पूरी फैमिली को इन्वॉल्व करके मैं पढ़ती थी, मैं बोलती थी मम्मी ये पूछ लो, भैया ये पूछ लो, जैसे हम लोग बचपन में याद करते हैं वैसे मैंने वैसी प्रिपरेशन की थी कि ताकि चीज़ें याद रहें, जो ये वाली एक स्किल होती है मेमोराइजेशन, वो वाली जो आजकल काफ़ी टेक्निक्स भी हैं, अंकी टेक्निक है, पोमोडोरो मेथड है पढ़ने का, टेक्नोलॉजी का इस तरह से यूज़ किया था। फिर उसके बाद 120 मार्क्स ये रिफ्लेक्ट हुआ GS में, बट CSAT में 63 आए थे 2021 वाले अटेम्प्ट में, तो तब मैंने रियलाइज़ किया, ऐसा नहीं था कि मैथ्स नहीं आती थी या इंग्लिश नहीं आती थी, ऐसा था कि मैंने ओवर कॉन्फिडेंस में बहुत ज़्यादा अटेम्प्ट कर लिए थे। और ये मैं इसलिए नहीं कह रही हूँ कि कि ये एम्बैरेसिंग है मेरे लिए अक्नॉलेज करना कि मुझे मैथ्स नहीं आती, बट मैं इसलिए कह रही हूँ ये सच्चाई है क्योंकि हम जिस माइंडसेट से एग्ज़ाम दे रहे होते हैं वो इम्पोर्टेंट होता है। तो जैसे CSAT में 80 सवाल होते हैं, तो मैंने सोचा कि अगर मैं इंग्लिश नहीं कर पा रही हूँ तो ये कोई बहुत बुरी चीज़ है, जबकि जो इंग्लिश के सवाल हैं वो इस तरह डिज़ाइंड होते हैं कि वो क्रिटिकल रीजनिंग टेस्ट करते हैं, तो वो जो क्वेश्चन के फ्रेमवर्क होते हैं जिसमें पूछता है व्हाट इज़ द मोस्ट लॉजिकल अजम्पशन या व्हाट इज़ द मोस्ट लॉजिकल कॉरिडरी या व्हाट इज़ द इन्फेरेंस यू कैन ड्रॉ आउट ऑफ इट, तो अगर मैं सेम पैसेज पे ये तीन अलग अलग वो बनाऊँ सवाल, तो तीनों के अलग अलग आंसर होंगे। ये चीज़ समझने के लिए मैं फिर से अपने जो बेसिक्स होते हैं प्रीवियस ईयर्स पे गई, इनफैक्ट मैंने कोचिंग भी ली CSAT के लिए मैथ्स की प्रैक्टिस के लिए, बिकॉज कुछ कुछ कॉन्सेप्ट्स मैं भूल गई थी, तो आप अपनी ईगो साइड रख के कि नहीं मैं मुझे सब आता है या फिर ये तो इंग्लिश है इंग्लिश हो जाएगी या तो ये तो बेसिक मैथ्स है, वो चीज़ अलग होती है, बट आप ये याद रखना ज़रूरी होता है कि CSAT का पेपर आप ऑलरेडी जब आप GS लिख चुके होते हो, फिर एक ब्रेक होता है और वो जो मई जून की गर्मी होती है उसके बाद अटेम्प्ट कर रहे होते हो, वो बहुत अपने आप में ही चैलेंज होता है, बिकॉज आप बहुत सारी चीज़ों के लिए प्रिपेयर हो सकते हो लेकिन एक तरह से वो एक्सटर्नल चैलेंजेस होते हैं, आप उसके लिए प्रिपेयर नहीं हो सकते हो। तो CSAT के लिए फिर एक स्ट्रैटेजी मैंने बनाई कि मुझे एक ऑप्टिमम नंबर ऑफ सवाल करने हैं, इतने नहीं कि मैं अपने दिमाग में डिसाइड कर लूँ कि मुझे 60 सवाल करने हैं या मुझे 55 करने हैं, मुझे जितने आए 40 के प्लस जितने आए उतने करने हैं, क्योंकि आपको बस क्वालिफाई करना है, आपको ईगो पे नहीं लाना,
तो अगर मुझे इंग्लिश में डाउट हो रहा था किसी रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन में या किसी पैसेज में, तो वो मैं छोड़ देती थी वो, फिर नेक्स्ट अटेम्प्ट में, मतलब यानी इस वाले अटेम्प्ट में मैंने इस तरह से. और साथ ही साथ रेगुलर प्रैक्टिस सीसैट के लिए भी ज़रूरी है, बिकॉज लेवल टफ होता जा रहा है. भले ही बोलें कि 10th लेवल की आती है मैथ्स, बट आई वुड से कि अगर आप कैट के पेपर प्रैक्टिस करें, कुछ कुछ MBA की कोचिंग या फिर GMAT की कोचिंग से सवाल लेके प्रैक्टिस करें, वो एक अप्रोप्रिएट मार्कर हैं रादर देन जो कोचिंग इंस्टीट्यूट्स इस वक्त CSE कोचिंग इंस्टीट्यूट्स प्रोवाइड कर रहे हैं. तो इस तरह से मैंने CSAT की प्रिपरेशन की. और प्रीलिम्स के लिए जैसे मैंने बताया कि मैं रेगुलरली टेस्ट लिखती रही, तो मैं 50 क्वेश्चंस एवरी डे. इससे क्या होता है कि अगर आप एक उस माइंडसेट में घुसते हो कि मुझे आप कोई भी पेपर दे दो मैं 50% ले आऊँगा, और 50% ही जाती है प्रीलिम्स की कट ऑफ. इनफैक्ट अब तो कम हो रही है, इस साल 88 ही थी, तो जनरल के लिए 88 ही थी. तो वो वाला जो माइंडसेट होता है कि आप मुझे कोई भी पेपर दे दीजिए मैं उसमें 200 में से 100 नंबर ले आऊँगी या फिर 100 में से 50 नंबर ले आऊँगी, उसके लिए मैंने बहुत सारे सवाल प्रैक्टिस किए. और कई लोगों के लिए दूसरी स्ट्रैटेजी भी काम करती है, बट मुझे एक कॉन्फिडेंस एक अपने अंदर आता है कि मैंने इतने पेपर्स किए हैं, मैंने इतने वो किए हैं, टेस्ट सीरीज की है, इतना मेरे प्रीवियस क्यूएस क्वेश्चंस टिप्स पर हैं. तो वो वाला जो माइंडसेट, आप एक विनर्स माइंडसेट जिसको बोलते हैं, जब वो डेवलप हो जाता है तो आप प्रीलिम्स ऐसे जाकर आपका थोड़ा सा स्मूथ सेलिंग होता है. ऐसा नहीं है कि नर्वसनेस नहीं होती, एंग्जाइटी नहीं होती. साथ ही एक बहुत इंपॉर्टेंट टिप जो मुझे लास्ट ईयर भी मिली थी, मतलब पर्सनली नहीं बट मैंने एक वीडियो में ही देखी थी, कि आप प्रीलिम्स ऐसे मत अटेम्प्ट करिए जैसे ये प्रीलिम्स एग्जाम है, आप प्रीलिम्स ऐसे अटेम्प्ट करिए जैसे ये मॉक एग्जाम है. तो लोग बोलते हैं कि मॉक को ऐसे करो कि एक्चुअल एग्जाम है, मैं उसका उल्टा, मैं उनको क्रेडिट नहीं दे पा रही बिकॉज मुझे उनका नाम नहीं याद आ रहा, बट एक सीनियर ऑफिशियल है, वो सर्विस में गए थे तो उन्होंने वीडियो ऐसे ही बनाई थी, और उन्होंने बोला था कि आप मॉक को ऐसे मत दो कि प्रीलिम्स है, आप प्रीलिम्स को ऐसे दो कि मॉक है. तो थोड़े उस कॉन्फिडेंस से जाना ज़रूरी होता है, वो कॉन्फिडेंस आपको आपका पीछे आपने जो हार्डवर्क किया है उससे आता है. मेंस प्रिपरेशन के लिए तो आप प्रीलिम्स के पहले मेंस प्रिपरेशन स्टार्ट करते हो. इनफैक्ट सिविल सर्विसेज की जर्नी ही आप मेंस प्रिपरेशन से स्टार्ट करते हो. सब वर्ल्ड हिस्ट्री पढ़ते हैं, और तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है कि आप प्रीलिम्स के 5-6 महीने पहले तक मेंस स्पेसिफिक टॉपिक ख़त्म करके रख लें, जैसे एथिक्स है, वर्ल्ड हिस्ट्री है, सोसाइटी है, और ये वाली चीज़ें आप के नोट्स बनाकर, और ऑप्शनल ये इन सब के आपके नोट्स अगर बहुत डायनेमिक नहीं है ऑप्शनल, तो आपके नोट्स इनफैक्ट एक पेपर भी ऑप्शनल का फिनिश हो जाए तो वो सफिशियंट रहता है, मैनेजेबल रहता है GS के पेपर्स में. तो मैंने वर्ल्ड हिस्ट्री और एथिक्स और जो मेन स्पेसिफिक पेपर हैं सोसाइटी, इससे रिलेटेड काफ़ी नोट्स, डिज़ास्टर मैनेजमेंट, ये सब इससे रिलेटेड काफ़ी नोट्स मैंने पहले से बनाए हुए थे. और सिंस ये मेरा तीसरा अटेम्प्ट था तो वो नोट्स कंसोलिडेट भी होते गए थे. GS1 से स्टार्ट करते हैं तो बहुत ज़्यादातर स्टैटिक रहता है, लेकिन कुछ कुछ डायनेमिक पोर्शन हैं जैसे सोसाइटी है, एंड इनफैक्ट ज्योग्राफी में जो करंट इवेंट्स हैं वो बहुत जो न्यूज़ में रहते हैं उनको छोड़ दें तो ज़्यादातर स्टैटिक था. और मैंने प्रीलिम्स के साथ साथ ही इसके प्रीलिम्स प्रिपरेशन के साथ साथ ही इसके भी नोट्स बना के रखे थे. NCERT फॉलो की थी ज्योग्राफी के लिए, मैंने बहुत ज़्यादा GC Leong नहीं पढ़ पाई थी, समझ में भी मुझे कम आती थी GC Leong. तो ज्योग्राफी के लिए मैंने पूरी NCERT पे ध्यान दिया. PMF IAS एक बहुत अच्छी वेबसाइट है, मैं उससे मैंने सब्सक्राइब किया, इनफैक्ट मैंने बुक्स परचेज की हैं उनसे. अभी उनकी ज्योग्राफी की भी बुक आई है तो वो वाला PDF मैंने परचेज किया था उनसे. और फिर उसके बाद हिस्ट्री के लिए मैंने शेखर बंदोपाध्याय पढ़ी थी क्योंकि थोड़े एनालिटिकल सवाल आते हैं. वर्ल्ड हिस्ट्री के लिए मैंने टॉपर्स के नोट्स एक बहुत जो स्टैंडर्ड वो होते हैं, बिकॉज वर्ल्ड हिस्ट्री मेरा बहुत स्ट्रॉन्ग सूट नहीं था तो मैंने टॉपर्स के नोट्स 2-3 जगह से कलेक्ट कर लिए थे. एंड इस बार सवाल नहीं आया था वर्ल्ड हिस्ट्री से तो मैं उस सेंस में लकी भी थी. सोसाइटी के लिए मैंने एक टेलीग्राम पे चैनल है UPSC Highlights by विकास कानाकोलू,
उनके वो टैग कर देते हैं, जैसे कोई टॉपिक होता है तो वो न्यूज़पेपर के क्लिपिंग्स और उस पर नोट्स लिख कर देते हैं। तो जब मैं नोट्स बनाने बैठती थी मैं वो सर्च कर लेती थी, रिवर्स सर्च कर लेती थी, जैसे सेक्युलरिज्म है, कम्युनलिज्म है, वो मैं सर्च कर लेती थी तो उससे रिलेटेड न्यूज़पेपर, ओपिनियन पीसेस, सारी इन्फॉर्मेशन एक जगह आ जाती थी। दिस इज़ बेटर देन गूगल पे सर्च करना, बिकॉज वो बहुत ऑप्टिमाइज करके गूगल पे रिजल्ट आते हैं और आपके जो रेलेवेंट रिजल्ट्स हैं वो नीचे चले जाते हैं। तो इसके लिए तो GS 1 की प्रिपरेशन मैंने इस तरह की। GS 2 में मेरे 130 मार्क्स आए हैं और वो इसलिए भी क्योंकि मेरा बैकग्राउंड अब लॉ में भी हो गया है, तो लॉ की पढ़ाई वैसे ही बहुत काम आई। तो मैंने लक्ष्मीकांत के अलावा, मेरे कॉलेज के नोट्स थे जो मैं बनाती थी उससे बहुत हेल्प ली, मेरी बुक्स भी थोड़ी एडवांस थी। तो ये मैं, हालांकि ये अच्छी स्ट्रैटेजी नहीं है जो कि अगर आपका लॉ बैकग्राउंड नहीं है तो आप लॉ की जो बच्चे पढ़ रहे हैं वो वाली किताबें ले लें, ऐसा मत करें। ये मैं लकी हो गई थी कि मुझे नंबर आ गए इसमें, तो लॉ की पढ़ाई मेरे उससे कवर हो गई थी, पॉलिटी इनफैक्ट काफ़ी हद तक, कॉन्स्टिट्यूशन मेरा कॉलेज के थ्रू कवर हो गया था। बाकी उसके लिए IR के लिए और गवर्नेंस के लिए, एजुकेशन, हेल्थ, मैंने कोचिंग ली थी, मैं करंट अफेयर्स डिपेंड सर की क्लासेस में एनरोल्ड थी, तो ये उससे मेरा काफ़ी सब्सटैंशियल पोर्शन कवर हो गया था। इसके अलावा मैंने कुछ टॉपर्स के नोट्स भी एग्ज़ाम के मेंस के दौरान ही, मतलब वो जो विंडो होता है प्री और मेंस के बीच का, मैंने टॉपर्स के नोट्स, उनकी आंसर शीट्स, जैसे श्रुति मैम के आंसर शीट्स हैं और महक मैम की जो नोट्स हैं वो मैंने एक्सटेंसिवली रेफर किए, उनके नोट्स बहुत अच्छे थे, स्पेशली फॉर GS 2 गवर्नेंस पोर्शन वो मैंने रेफर किए थे और उससे मैंने खुद के अपने हैंड रिटन नोट्स बनाए थे, एक कंसोलिडेटेड वो तैयार किया था GS 2 के लिए। तो इस तरह मैंने GS 2 की प्रिपरेशन की। GS 3 में इकोनॉमी के लिए अगेन मैं करेंट अफेयर्स क्लासेस पे डिपेंडेंट थी, तो काफ़ी सारा करेंट अफेयर्स उससे कवर हो गया था। इसके अलावा मैं फिर से, मैंने श्रुति मैम के इकोनॉमिक्स के नोट्स डाउनलोड किए थे और सारे 2-3 टॉपर्स के नोट्स मैंने बैठ के कंपाइल किए थे, सेम विथ डिजास्टर मैनेजमेंट में भी जो जो एग्जाम्पल्स हैं, बिकॉज उनके उनके नोट्स में बहुत ज़्यादा एग्जाम्पल्स और ये एनेक्डोट्स वगैरह थे, केस स्टडीज वगैरह थी, तो आधा मैंने करेंट अफेयर्स के करेंट अफेयर्स क्लासेस में कवर हो गया और बाकी मैंने टॉपर्स के नोट्स डाउनलोड किए। फिर इसके साथ साथ जो आंसर वो होती हैं टेस्ट सीरीज़, मैं टेस्ट सीरीज़ भी देती थी, उनके जो मॉडल आंसर्स होते हैं मैंने उसको भी रेफर करके एक होलिस्टिक अपना GS 3 प्रिपेयर कर लिया। तो ये मैं बहुत थैंक करना चाहूँगी प्रीवियस ईयर्स के टॉपर्स को कि उन्होंने बहुत ही जेनरसली अपने नोट्स अपलोड कर दिए थे एंड अच्छी बात ये थी कि वो अपडेटेड भी थे बिकॉज उनका मेंस डिले हो गया था, तो हम लोग सेम ईयर में मेंस अटेम्प्ट कर रहे थे, तो ये मुझे एक बहुत ज़्यादा एडवांटेज मिल गया था। इसके साथ साथ आपको एक टाइम डिफाइन कर लेना होता है कि जितने क्वेश्चन, जितने मार्क्स का क्वेश्चन होता है, जैसे जितने मार्क्स का, जैसे डिजास्टर मैनेजमेंट एक टॉपिक है, आप उसी पढ़ने को बैठें तो आप पूरे पूरे दिन विन लगा सकते हैं ये चीज़ पढ़ने के लिए। तो आपको एक स्टॉप डिसाइड करना होता है कि बस ये इनफ है, अब इसी के बेसिस पे मैं आंसर करूँगी ताकि आप आगे बढ़ सको प्रिपरेशन में। तो 2 and 3 GS 2 and 3 में ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप डिसाइड कर लो कि हाँ इस थ्रेशहोल्ड को क्रॉस करके अब इससे एडिशनल अब इनक्रीम उतना एडवांटेज नहीं होगा जितना मैं टाइम दूंगी इस चीज़ को, ये आपको डिसाइड करना होता है, ये आपका पर्सनल चॉइस होता है, बट एक बहुत हेल्प मिलती है अगर आप किसी से गाइडेंस ले लो, तो एक कोई ना कोई सीनियर या फिर कोई ना कोई फैकल्टी मेंबर से आप टच में रहिए या फिर अपने पीयर ग्रुप में ही जिन्होंने पहले मेंस लिखा है उनसे पूछ लीजिए कि क्या कितनी चीज़ सफिशियंट होती है। GS 4 पर आते हैं, तो GS 4 के पहले मैंने काफ़ी नोट्स बनाए हुए थे, उसके साथ साथ मैं न्यूज़पेपर तो पढ़ती थी रेगुलरली, तो मैंने व्हाट्सएप पे GS 1, 2, 3, 4 करके सिंपल ग्रुप्स बनाए थे अपने भाई के साथ। मैं न्यूज़पेपर से क्लिपिंग खींच के मैं भेज देती थी ताकि मेरे को मेमोरी में स्टोर्ड रहे वो और मैं फिर बाद में उसको यूज़ कर सकूं।
तो वो केस स्टडीज और जो एग्जांपल्स और कोट्स हैं ये कलेक्ट करने का सिलसिला आफ्टर प्रीलिम्स स्टार्ट किया था, बिकॉज मैंने ये देखा था कि काफ़ी टॉपर्स कोट से स्टार्ट करते हैं आंसर्स. एथिक्स के आंसर स्टार्ट करना बहुत चैलेंजिंग होता है, बिकॉज हाउ डू यू बिगिन आंसरिंग एक कोई भी कोट हो या फिर एक जनरल सवाल भी हो, वो स्टार्ट करना चैलेंज होता है. तो मैंने थीम्स देखा कि किस किस थीम के अराउंड आ रहे हैं सवाल, और उसके ही रिलेटेड मैंने कोट्स कलेक्ट किए. इसके अलावा मैंने टेस्ट सीरीज़ की भी हेल्प ली थी. एक फोरम आईएएस की रेड बुक होती है, वो आपको अगर बेसलाइन मटेरियल चाहिए तो वो बहुत अच्छा मटेरियल है, आप उस पर ऐड करिएगा. आप वो लेके उस पर बहुत सारे टॉपर के नोट्स हैं और जो न्यूज़पेपर में एग्जांपल्स आते रहते हैं, सोशल मीडिया पे भी बहुत अच्छे अच्छे एग्जांपल्स आते रहते हैं, वो आप कलेक्ट करके एक बिकॉज एथिक्स में आई थिंक आंसर हर कोई लिख लेता है, इसमें आप कितना वैल्यू एनरिचमेंट कर सकते हैं ये बहुत मैटर करता है. तो इस हिसाब से मैंने एथिक्स की तैयारी की थी. अब बात रहती है आंसर राइटिंग की, कि कितना करें, कब से करें. तो आंसर राइटिंग मैंने एवरीडे आंसर राइटिंग नहीं की है, मैं टॉपिक्स ख़त्म करने के बाद अकॉर्डिंगली टेस्ट दिए हैं, हाफ लेंथ टेस्ट एंड फुल लेंथ टेस्ट. फिर उसके बाद मैंने इस चीज़ में भी जो बेस्ट आंसर कॉपीज़ होती थी वो डाउनलोड करके मैं देखती थी. ये सब पूरा प्रोसेस मैंने ऑनलाइन किया है, मैं ऑफलाइन जाकर टेस्ट नहीं देती थी, बिकॉज मेरे लिए टाइम क्रंच होता था वहाँ तक ट्रैवल करना, मैं राजेंद्र नगर में नहीं रहती हूँ. तो उससे बेटर मैं घर पे ही आंसर, घर पे ही टेस्ट लिखती थी, घर पे ही पढ़ाई करती थी. इनफैक्ट सारी कोचिंग मैंने ऑनलाइन की, एक्सेप्ट फॉर माय ऑप्शनल. इसके लिए आप डेली आंसर राइटिंग डिड नॉट वर्क अगेन, और टेस्ट के साथ इवैल्यूएट करती थी. तो मैंने ये देखा कि जो मैं लास्ट ईयर आंसर लिख रही थी और जो मैंने इस साल मेंस में दिए हैं या फिर मेंस की आंसर शीट है मेरी, उसमें काफ़ी अंतर है, बिकॉज वो सब्जेक्ट आप समझने में और समझाने में बहुत बहुत फ़र्क पड़ जाता है. तो आपको प्रैक्टिस तो निरंतर करते रहनी चाहिए. बहुत सारे रिसोर्सेज अवेलेबल हैं, टेस्ट सीरीज़ अवेलेबल हैं, मार्केट में भी अवेलेबल हैं. तो भले ही अगर आपका प्री नहीं निकला है तो आप आंसर राइटिंग प्रैक्टिस तब भी भले ही मन ना करें आप करते रहिएगा. स्पेशल जैसे वर्ल्ड हिस्ट्री है, एथिक्स के आंसर्स हैं, या आप रेगुलरली लिख सकते हैं. एक टॉपिक ख़त्म करिए और उस पर एक टेस्ट लिखिए. तो एक तो आपका टॉपिक ख़त्म हो जाता है और साथ ही साथ आपके नोट्स भी बन जाते हैं, क्योंकि वो इन्हांस ही होते हैं. पहला आंसर हर कोई गंदा लिखता है, पहला इनफैक्ट जो स्पेशली एथिक्स या फिर जीएस में अगर आपका बैकग्राउंड नहीं है सोशल साइंसेज में, तो वो बहुत बचकाने आंसर्स होते हैं. तो वो धीरे धीरे, कोई और अदर वे नहीं है, आपको धीरे धीरे ही करना होगा और धीरे धीरे इम्प्रूवमेंट आएगा. आप उस पर पीयर रिव्यू लीजिए या फिर आप किसी सीनियर से कंसल्ट कर सकते हैं कि इसको और बेटर कैसे. नहीं तो सबसे अच्छा तरीका होता है कि जो उस साल के टॉपर्स होते हैं उनसे उनकी आंसर कॉपी डाउनलोड करके देखिए कि उन्होंने एक्चुअली किया क्या है. तो आंसर राइटिंग के लिए आई थिंक इतना सफिशियंट होगा. टाइम मैनेजमेंट एक यस, सिंस मैं लॉ भी कर रही थी और इनफैक्ट अभी भी चल ही रहा है मेरा लॉ की पढ़ाई, तो मेरे लिए ये था कि कॉलेज का 6 घंटा तो मैं कुछ नहीं कर सकती हूँ, ये मुझे देना ही देना है. उसके साथ आई थिंक एक रिस्पॉन्सिबिलिटी आ जाती है कि हम टाइम वेस्ट नहीं करते हैं. तो लास्ट ईयर से आई थिंक हर दिन मेरा प्लान्ड रहा है, बिना किसी उसके एग्जैजरेशन के, कि मैं ये नहीं करती थी कि मुझे 5 बजे ही उठना है या फिर मुझे इतने घंटे में ये सब ख़त्म करना है. बट एक ब्रॉड सेट ऑफ टारगेट्स, कि आज मुझे लक्ष्मीकांत के 4 चैप्टर्स ख़त्म करने हैं या फिर आज मुझे स्पेक्ट्रम का इतना पोर्शन कवर करना है, कंसिडरिंग कि प्रीलिम्स कितनी दूर है और मेंस कितनी दूर है, ये मेरा लास्ट ईयर से अभी तक पूरा प्लान है. बिकॉज जब तक आप टारगेट डिफाइन नहीं करते हैं आप उतना एक्स्ट्रा पुश नहीं करते हो, बिकॉज आप ज़रूरत से ज़्यादा, जिसको बोलते हैं अपनी लिमिट से ज़्यादा ही प्लान कर लेते हो. यू विल ऑलवेज ओवर एस्टिमेट वॉट यू कैन डू इन अ डे. तो वो आपकी लिमिट को पुश करता है. एंड 70% एंड 80% अगर आपका हो जाए एक दिन में जितना प्लान किया है वो सफिशियंट होता है, बिकॉज आप आगे बढ़ते रहते हो.
तो वो सेंस ऑफ डिसिप्लिन, अगेन डिसिप्लिन ऐसे सोचते हैं कि मैं तो बिल्कुल डिसिप्लिन नहीं हूँ या फिर मुझसे नहीं होगा, तो डिसिप्लिन एक हैबिट होती है, और जैसे जैसे एक्सरसाइज करना हैबिट होता है, इसी तरह डिसिप्लिन भी हैबिट होती है, और वो धीरे धीरे, नो मैटर हाउ इनडिसिप्लिन यू आर, वो धीरे धीरे ही बनती है। आप स्टार्टिंग में एक घंटे बैठ पाते हो, फिर आप दो घंटे बैठ पाते हो, तो वो धीरे धीरे ही इम्प्रूव होगा। फॉर्चुनेटली फॉर मी, मेरी फैमिली बहुत सपोर्टिव थी, तो उन्होंने मेरा बहुत टाइम सेव किया है खाने से लेकर इन सब चीज़ों के, स्पेशली एग्ज़ाम टाइम पे मेरी मदर ने बहुत हेल्प की है। तो मैं उस सेंस में बहुत प्रिविलेज्ड हूँ कि मैं एग्ज़ाम टाइम पे अपनी डेली एक्टिविटीज़ मेरे को स्लो डाउन नहीं करती थी कि अब मुझे डिस्ट्रैक्शन है, कि मुझे इस चीज़ की चिंता करनी है, उस चीज़ की चिंता करनी है, तो वो फैमिली का सपोर्ट बहुत ज़्यादा रहा है। एंड उसके कारण मेरा कभी कभी ऐसे, कभी मैंने आज वैसे काउंट नहीं किए कि मुझे इतने ही घंटे पढ़ना है, लेकिन ये ज़रूर था कि मुझे उस दिन के टारगेट्स मीट करने हैं। और मैं रेगुलरली बहुत, मैं एम्फेसाइज करूँगी कि ब्रेक्स लेना ज़रूरी है ताकि आप सस्टेन कर सको वो मोमेंटम। तो संडे को मेरी पढ़ाई बहुत लिमिटेड होती थी, मैं सवेरे एक टेस्ट देती थी, स्पेशली प्रीलिम्स के लिए बता रही हूँ, एक सवेरे एक टेस्ट देती थी 100 questions का, उसको एनालाइज करके मैं मोर और लेस फिर बिल्कुल बहुत ही कम पढ़ाई करती थी ऑन संडेज, जब प्रीलिम्स 2 या 3 महीने दूर होता था। तो मैंने बहुत ब्रेक लिए हैं संडेज को, उस ब्रेक को ऑप्टिमल यूज़, अगले दिन फिर क्या होता है, एक गिल्ट होता है कि मैंने पूरा दिन ऐसे वेस्ट कर दिया है, तो आप और ज़्यादा पढ़ाई करते हो, तो एक मोटिवेशन भी रहता है, एक सेंस ऑफ डिसिप्लिन आ जाता है कि नहीं अब मुझे वो कवर अप करना है। तो ब्रेक्स की भी उतनी ही इम्पॉर्टेंस है जितनी रेगुलर पढ़ाई की है, बिकॉज आप एक आप कंसिस्टेंटली एवरीडे नहीं पढ़ सकते हो, तो आप अपने ब्रेक्स ऑप्टिमाइज करिए, आप अपना डे प्लान करिए, आप एक विजन रखिए कि इतनी तैयारी मेरी इस समय में हो जाएगी, वो विजन आप अपनी डायरी में लिखिए या फिर अकाउंटेबिलिटी के लिए अपने दोस्तों को भेजिए कि मैं कल ये करूँगा। मैं अपने फ्रेंड्स को रोज़ अपने टारगेट्स भेजती थी, तो ये मैंने किया है और इस हिसाब से मैंने टाइम मैनेजमेंट किया है। तो मैंने पायलट V7 यूज़ किया है, आई थिंक वो काफ़ी टॉपर्स यूज़ करते हैं, तो उससे स्पीड, ये बात सच है क्योंकि मैं फिर अपने सेमेस्टर एग्जाम्स में भी वही यूज़ करने लगी हूँ, उससे स्पीड बहुत तेज़ हो जाती है, हाथ में दर्द कम होता है और राइटिंग भी नीट आती है। बट एक ड्रॉबैक है कि वो वाटरप्रूफ नहीं है, बट आई गेस UPSC बहुत अच्छे से रखता है आंसर शीट्स, तो ये टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, मैंने V7 से ही आंसर लिखे थे। वो डिपेंड करता है किस चीज़ के नोट्स हैं, जैसे बहुत स्टैटिक नोट्स हैं तो वो मैंने ऑफलाइन बनाए हैं, सारे हैंड रिटन नोट्स हैं, प्रीलिम्स के लिए भी, मेंस के लिए भी, वो कुछ चीज़ें मैंने ऑनलाइन ही पढ़ी हैं, तो वन नोट पे या फिर सिंपल वर्ड पे भी मैं टाइप कर लेती थी वो चीज़ जो अपडेट करनी होती थी बार बार। हालांकि मैं मोस्टली पेन पेपर बेस्ड मैं बहुत ओल्ड स्कूल हूँ, तो जो जब कंसोलिडेट करने की बात आती है, जब एकदम सीरियस कि अब इन 4 कागज़ों से ही मुझे रिवाइज करना है, तो वो मेरे हैंड रिटन नोट्स होते हैं, वो हमेशा ही मैं पेन और पेपर लेकर बैठती हूँ और उसी से करती हूँ, बिकॉज रियल एग्ज़ाम में भी आपको पेन और पेपर से ही लिखना है, आपको टाइप नहीं करना है। लेकिन अगेन ये पर्सनल चॉइस होती है कि कुछ लोगों को नोट्स अपडेट करने में मुश्किल होती है, तो आप ऑनलाइन भी बना सकते हैं, बट मैंने ज़्यादातर ऑफलाइन और पेन पेपर बेस्ड नोट्स ही बनाए हैं। सोशल मीडिया मैंने बहुत अवॉइड किया है, आई थिंक मैंने बहुत पहले कोई फेसबुक आईडी बनाई होगी, वो मैंने बहुत कुछ शायद साल भर के अंदर ही डीएक्टिवेट कर दी, और मैं तब से बहुत दूर हूँ सोशल मीडिया से। कनेक्टेड रहने के लिए मैं व्हाट्सएप यूज़ करती थी, बट दैट वॉज इट। सोशल मीडिया से वहीं एल्गोरिथम आपको बहुत डिस्ट्रैक्ट करता है, मेरे ख्याल से ये एडवांटेजियस रहा है। एट द सेम टाइम आई थिंक अब सिलेक्शन के बाद सोशल मीडिया के थोड़े नेगेटिव कॉन्सिक्वेंस हैं कि मेरी फेक आईडीज बन रही हैं और कुछ कुछ वीडियोस हैं जो सर्कुलेट हो रहे हैं मॉक वीडियोस के, जो कि मैं नहीं चाहती थी सर्क्यूलेट हों, तो वो एक नेगेटिव कॉन्सिक्वेंस भी हैं। तो अब जाके मैंने एक अपने ऑफिशियल वॉइस के लिए ट्विटर हैंडल और इंस्टाग्राम अकाउंट बनाया है।
तो मैं दो बार प्रीलिम्स में फेल हुई थी, दूसरी बार तो सीसैट में फेल हुई थी। तो एक बहुत एक नेगेटिव कॉनोटेशन जुड़ा है सीसैट में असफलता से, कि एक बेसिक लेवल मैथ्स आती है, बेसिक लेवल इंग्लिश आती है, इट इज़ जस्ट क्वालिफाइंग, आपका हुआ नहीं। तो एक मैं काफ़ी लंबे डिनायल से भी गुजरी हूँ कि नहीं नहीं मुझे नहीं देना है ये पेपर, नहीं। इनफैक्ट ये वाला अटेम्प्ट भी सच, बहुत ही सच बात है ये, कि मैं एक टाइम पर समवेयर अराउंड नवंबर मैं इतनी श्योर थी कि मैं ये वाला अटेम्प्ट नहीं दूंगी। तो मेरे सीनियर्स हैं, एक सर्विंग ऑफिशियल हैं, वो मैं उनका नाम लेना चाहूँगी, मिस्टर अमन बंसल, उन्होंने मुझे हेल्प किया, उन्होंने मुझे काफ़ी मोटिवेट किया कि यू गिव दिस एग्ज़ाम। मेरे फैमिली ने बहुत हेल्प किया, उन्होंने बोला कि आप अटैच मत हो इस एग्ज़ाम से, आप वही करिए जो अभी तक किया है, अपनी वर्थ आप इस एग्ज़ाम से मत आकिए। मैं बहुत ऑनर्ड हूँ, मैं बहुत प्रिविलेज्ड हूँ कि मेरी रैंक आई है, और मैं इस चीज़ को बिल्कुल एक्सेप्ट करती हूँ कि ये छोटी बात नहीं है, लेकिन एट द सेम टाइम ये एग्ज़ाम आपकी लाइफ से, इनफैक्ट किसी की भी लाइफ से बड़ा नहीं है। और असफलता के बाद ऐसा नहीं है कि एकदम से ही आप मोटिवेट हो जाएं और एकदम से ही आपके अंदर वो जज्बा कभी ख़त्म नहीं होता। ये मेरे साथ तो बिल्कुल ही नहीं था। मेरा पूरा अच्छे से एक फेज़ था जिसमें मुझे बिल्कुल अपने ऊपर बिलीफ नहीं था, ऐसे लगता था कि मुझसे कुछ भी नहीं हो पाएगा, बिकॉज़ दो बार असफलता हुई थी। तो उस फेज़ में, उस फेज़ से बाहर आने के लिए मेरी फैमिली ने, मेरे फ्रेंड्स ने, सीनियर्स ने बहुत मोटिवेट किया कि तुमने इतनी मेहनत की है और ज़रूरी नहीं है कि तुरंत ही तुमको रिज़ल्ट मिले, बिकॉज़ असफलता भी बहुत सारी चीज़ें सिखाती हैं, वो आई थिंक सफलता से ज़्यादा असफलता चीज़ें सिखाती हैं। तो बहुत सारी चीज़ें सीखी, बिकॉज बचपन से मैंने मेरे बहुत अच्छे मार्क्स आए, मैं बहुत सिंसियर थी, तो मुझे लग रहा था कि इतनी मेहनत तो की है तो अभी तो रिज़ल्ट आना चाहिए। वो ज़रूरी नहीं है कि वो आपके साथ हो, तो वो धरातल पे आना जिसको बोलते हैं, वो मेरे लिए बहुत ज़रूरी था, और आई थिंक वो बहुत अच्छा लर्निंग एक्सपीरियंस भी है। नाउ दैट अब मैं पीछे देखकर ये बोल सकती हूँ कि वो जो लर्निंग एक्सपीरियंस है, वो जो हार है, वो अपने आप को वहाँ से उठाना और फिर भी मन ना होने पर भी पढ़ाई करना, शायद अगर मेरे को एक बार में मुझे ये सक्सेस मिल जाती तो मैं इतनी ग्राउंडेड नहीं रहती, इतनी या फिर इतनी जुड़ी नहीं रहती कि नहीं ये एग्ज़ाम बहुत ब्रूटल है। और सेम तरीका है पढ़ने का, अगर आपको असफलता हो रही है तो भी पढ़नी है, सफलता मिल रही है तो भी पढ़नी है, और एग्ज़ाम साइकिल में घुसे हो तो ज़रूरी तो एक वो रहेगा कि आप एक ऑनेस्ट एफर्ट दो, एक सिंसियर एफर्ट दो, और एक लॉजिकल आउटकम में ये निकले, एक सोल्यूशन, एक लॉजिकल आउटकम निकले। आपने इतना, एक संक कॉस्ट पॉलिसी बोलते हैं कि आपने इतना मेहनत किया है, इतनी वो किया है, तो एक उसका कोई आउटकम भी निकलना चाहिए, वो इन टर्म्स ऑफ रैंक हो या इन टर्म्स ऑफ आपकी पर्सनैलिटी चेंज हो, वो डिपेंड करता है, बट आपने इतनी मेहनत की है तो उसका कोई ना कोई आपको परिणाम मिलेगा। इंटरव्यू आपका जनरली आपकी प्रोफाइल पे बेस्ड होता है, आप जो एक डिटेल्ड एप्लीकेशन फॉर्म जिसको हम DAF 2 बोलते हैं उस पे बेस्ड होता है जनरली। साधारणतः ये वो देखा गया है कि आपका होम टाउन, आपका स्कूलिंग, बैकग्राउंड, ऑप्शनल और जो ग्रेजुएशन सब्जेक्ट है, हॉबीज, एक्स्ट्रा करिकुलर्स, अचीवमेंट्स, इनसे रिलेटेड सवाल पूछे जाते हैं, प्लस जो टेक्नोलॉजीज चल रही हैं, करेंट अफेयर्स, इससे रिलेटेड। बहुत कम ऐसा होता है कि आपको कुछ सिचुएशनल क्वेश्चंस भी ऐसे पूछ लिए जाते हैं कि अगर आप डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट हैं या फिर अगर आप फाइनेंस सेक्रेटरी हैं तो आप क्या करेंगे, वो सिचुएशन देखें। तो जनरली पैटर्न ये रहता है। कभी कभी वो पूछ लेते हैं कि सिचुएशनल क्वेश्चन भी पूछ लेते हैं, हालांकि ये मैं अक्नॉलेज करूँगी कि जो रैंडम क्वेश्चंस मॉक में जो मार्केट में चल रहे हैं, जो कि स्पेशली बहुत व्यूज़ लाते हैं, स्पेशली कि गुलाब दो और ये सब, तो ये सब नहीं पूछा जाता है असली इंटरव्यू में, और वो बहुत ही कॉर्डियल रहता है, ग्रिल भी नहीं किया जाता है, बहुत बहुत सामान्य बातचीत होती है, जैसे हम अपने घर के बड़ों से बातचीत करते हैं वैसे ही वो बातचीत रहती है। और उसी में वो देखना चाहते हैं कि हम कितने अवेयर हैं, हमारी पर्सनालिटी कैसी है,
तो वैसे ही सवाल रहते हैं और मॉक्स जो बाहर एक छोटे छोटे शॉर्ट्स और रील्स बनाकर वो फेमस कर देते हैं वो वैसे जनरली नहीं रहते, और ये दुर्भाग्यपूर्ण भी है कहीं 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 ना कहीं कि लोग बहुत ज़्यादा मिसलीड हो जाते हैं कि ऐसे सवाल आते हैं और ये कॉन्वर्सेशन का टॉपिक्स बनता है, बट ये जनरली ऐसा नहीं देखा गया है असल इंटरव्यू में। फ्यूचर एस्पिरेंट्स से मेरी यही सलाह है कि आप अपने ऊपर विश्वास रखिए और इस अपने ऊपर ट्रस्ट रखिए और इस प्रोसेस को ट्रस्ट करिए और मेहनत करते रहिए। और इसी के साथ मैं सबको ऑल द बेस्ट बोलना चाहूँगी। हेलो, माय नेम इज डॉक्टर मयूर हजारिका। आई हैव स्कोर्ड द AIR 5 इन द UPSC CSE 2022 एंड आई एम फ्रॉम असम। आई हैव कंप्लीटेड माय schooling from Assam itself from Tejpur, and after that I have done my graduation in MBBS from Guwahati Medical College, Assam itself. So my strategy for the preparation phase was actually normally मैं एक integrated approach ही रखता था, ऐसा नहीं था कि मैं prelims और mains के लिए अलग अलग way से prepare कर रहा था। The basic resources for both prelims and mains were the same, and उसी के दौरान मतलब however the focus points of both prelims and mains used to be a little different। बेस जो भी होता था, जो बेस रिसोर्सेज होते थे फॉर प्रीलिम्स, माय बेसिक स्ट्रेटजी वाज टू गो फॉर मल्टीपल राउंड्स ऑफ रिवीजन। लाइक आई यूज्ड टू रिवाइज देम फॉर सो मेनी राउंड्स, व्हाइल फॉर मेंस व्हाट आई रिलाइड ऑन वाज वैल्यू एडिशन, व्हाटएवर दोस बेसिक रिसोर्सेज वेयर दैट आई हैड फिक्स्ड अर्लियर, तो उसी के ऊपर मैं बहुत ज्यादा वैल्यू एडिशन करता था। सो दैट वाज माय बेसिक स्ट्रेटजी फॉर बोथ प्रीलिम्स एज मे एंड मेंस। ओके, सो नाउ कमिंग इन पर्टिकुलर टू माय स्ट्रेटजी विद रिस्पेक्ट टू प्रीलिम्स, जस्ट एज आई हैव सेड, आई यूज्ड टू रिलाई ऑन जो बेसिक रिसोर्सेज है वही थे मेरे, बेसिक रिसोर्सेज को ही मैंने कंटिन्यू किया। बट बेसिक जो पॉइंट आई थिंक विच आई डिड इन पर्टिकुलर वर्स, आई वेंट फॉर मल्टीपल राउंड्स ऑफ रिवीजन, बहुत सारे रिविजन्स किए सेम चीज़ों के ही जो बेसिक रिसोर्सेज थे, और उन्हीं को मतलब जिनका जो वॉलेटाइल चीज़ें होते हैं वो वॉलेटाइल इन्फॉर्मेशन को हमने बहुत बार मतलब रिवाइज कर लिया था। जैसे आई रिमेंबर आई यूज टू रिवाइज लक्ष्मीकांत, लाइक आई हैड फिनिश्ड इट अराउंड लाइक 20-30 टाइम्स बाय द टाइम हम एग्जाम के लिए गए थे। And how many mocks did I attempt? Actually, मैं एक working candidate था तो उसी वजह से मेरे पास काफ़ी time constraint था, तो ऐसा नहीं था कि मैं बहुत ज़्यादा mocks दे पाया। However, if I had the luxury then of time then I would have gone for so many mocks, but in general मैंने कुछ I think around 20 mocks attempt किए होंगे, 15 to 20 mocks मिला के। ओके, सो अभी prelims के लिए जो in the exam hall मेरा strategy basically ये था कि I was thinking I would go for 3 rounds of the whole question paper। First round में I went for those questions जहाँ पे around I was sure up for about 70% or 80% with respect to the answer, and एक बार वो first round जब ख़त्म हो गया तब second round के लिए जब आया तो I tried those questions in which I was like 50-50, कुछ 50% chances हो सकते थे कि वो correct हो सकता है या फिर wrong भी हो सकता है। तो once I had completed those first 2 rounds, तो उसके बाद मेरे को सोचना था कि द थर्ड राउंड में मैं हाई रिस्क लूँ या फिर लो रिस्क रखूँ अपना। अभी ऐसा था कि मेरे को जब सेकेंड राउंड तक कम्प्लीट हो गया था तो आई वॉज ऑलमोस्ट श्योर फॉर अराउंड लाइक 45-50 ऑफ दोज क्वेश्चन, तो मेरे को पता चल गया कि थर्ड राउंड में मेरे को ज़्यादा रिस्क नहीं लेना है क्योंकि ऑलमोस्ट आ ही रहा था जो क्वालिफाइंग मार्क्स के राउंड होने वाला था। तो आई एंडेड अप अटेम्प्टिंग अराउंड 71 क्वेश्चंस, एंड ऑल्दो आई हैड इनिशियली थॉट कि मैं कुछ आई बी अटेम्प्टिंग फॉर अराउंड 80-85 ऑफ दोस क्वेश्चंस, आई इवेंचुअली एंडेड अप अटेम्प्टिंग 71 क्वेश्चंस। सो विद दैट आई वुड लाइक टू से कि ऐसा कुछ प्री कॉन्सेप्ट आइडिया लेके जाना ठीक नहीं होता है कि आई बी अटेम्प्टिंग दिस अमाउंट ऑफ क्वेश्चंस। द अमाउंट ऑफ क्वेश्चंस दैट यू अटेम्प्ट ऑन दैट डे वो एक्चुअली डिपेंड अपॉन कितना उस दिन के हिसाब से डिपेंड करता है कि वो क्वेश्चन पेपर कितना डिफिकल्ट है या फिर आपका एक्यूरेसी रेट कैसा जा रहा है। आपका एक्यूरेसी रेट, इफ़ यू आर नॉट श्योर अबाउट आपका एक्यूरेसी रेट देन यू शुड प्रोबेबली उसके हिसाब से आपको अपना स्ट्रेटजी थोड़ा सा चेंज करना पड़ेगा। बट इफ़ यू आर वेरी श्योर अबाउट योर एक्यूरेसी रेट तो उतना भी हाई रिस्क नहीं लेना चाहिए। माय रिसोर्सेज फॉर माय मेंस वर द सेम एज व्हाट आई हैव बीन यूजिंग प्रीलिम्स के लिए, जो भी रिसोर्स यूज हो रहा था। अभी GS1 के लिए आर्ट एंड कल्चर के लिए मैं अपने कोचिंग के नोट्स के ऊपर डिपेंड कर रहा था। उसके बाद मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री के लिए मैं सोनाली बंसल मैम की एक बुक आती है बाय मैग्रोविज पब्लिकेशन, तो मैं वो यूज़ कर रहा था। भी उसके बाद एंशियंट और मिडिवल इंडियन हिस्ट्री के लिए आई वॉज यूजिंग पूनम दलाल दहिया की एक मैम की एक किताब आती है बाय मैग्रो हिल्स पब्लिकेशन, तो मैं वो यूज़ कर रहा था। एंड आफ्टर दैट देयर वाज फॉर अदर टॉपिक्स लाइक सोसाइटी
and post-independence and post-independence history and world history, I relied upon whatever notes were easily available in the market. And for geography in GS1, I was using PMFIS, not the new physical, jo physical ke hisab se ab kitab aa raha hai, PMF se wo wala use nahi kar raha tha, jo previously ek entire compilation aata tha, jisme Indian geography bhi included tha, wo kitab mein use kar raha tha, wo notes mein use kar raha tha. And with GS2 polity ke liye basically to wo Lakshmikanth hi maine padha tha. Governance ke liye kuch coaching वगैरह के notes जो भी available होते हैं online resources पे, and उसके अलावा सोशल जस्टिस के लिए भी वो जो भी नोट्स अवेलेबल होते थे. और फॉर आईआर के लिए मैं यूज़ कर रहा था, मतलब आईआर मेरा, जैसे कि मेरा आईएफएस फर्स्ट प्रेफरेंस है, तो मैं बहुत आईआर मेरा टॉपिक ऑफ इंटरेस्ट भी था, तो मैं ऐसे बहुत सारे रिसोर्सेज ऑनलाइन रेफर कर रहा था, बी इट ऑन यूट्यूब और फ्रॉम अदर रिसोर्सेज एंड आर्टिकल्स. तो वही मेरा बेसिक रिसोर्सेज था फॉर इंटरनेशनल रिलेशन. अभी GS3 के लिए मैं फॉर इकोनॉमी आई वॉज यूजिंग कोचिंग मटेरियल, एंड साइंस एंड टेक के लिए मैं कोचिंग मटेरियल ही यूज़ कर रहा था. अभी उसके बाद एनवायरनमेंट के लिए PMFIS की जो एनवायरनमेंट की किताब आती है वो यूज़ कर रहा था. एंड बाकी जो टॉपिक्स होते हैं, जैसे इंटरनल सिक्योरिटी हो गया, डिजास्टर मैनेजमेंट के लिए हो गया, तो इट वॉज जो भी मटेरियल अवेलेबल होता था कोचिंग से, मैं वहीं से पढ़ लेता था वो सब टॉपिक्स. अभी एथिक्स के लिए आई वॉज फॉलोइंग जो कोचिंग का जो बुकलेट होता है, आई वॉज रेफरिंग नेक्स्ट IAS बुकलेट जो यूज़ करते हैं, तो उसी को यूज़ कर रहा था. लेकिन उसके ऊपर भी बहुत कुछ एनेक्डोट्स या फिर वैल्यू एडिशन करने होते हैं. सो दिस वर द बेसिक रिसोर्सेज दैट आई वाज यूजिंग, बट द मेन फोकस पॉइंट फॉर मी ड्यूरिंग द एंटायर मेंस वाज माय वैल्यू एडिशन. सो आई वाज यूजिंग बेसिकली 4 or 5 टेक्निक्स फॉर वैल्यू एडिशन. फर्स्टली डेटा एंड स्टेटिस्टिक्स, मतलब कुछ भी टॉपिक के अराउंड जो भी डेटा एंड स्टेटिस्टिक्स आता है, फॉर एग्जाम्पल वीमेन के अराउंड ही बहुत सारे टॉपिक्स के अराउंड हमें सो मेनी स्टेटिस्टिक्स सर्वे का कम अक्रॉस, तो वो सब मैं कलेक्ट कर लेता था. उसके ऊपर रिपोर्ट्स जो होते थे वो भी मैं कलेक्ट कर लेता था. और एथिक्स के लिए ऑन द अदर हैंड थर्डली मैं एनेक्डोट्स और स्टोरीज के ऊपर बहुत कुछ रिलाई करता था. वर्ल्ड हिस्ट्री के कुछ टॉपिक्स हो गए, कुछ इंसिडेंट्स हो गए, तो वो भी मैं यूज़ करता था. अभी उसके बाद केस लॉस, GS2 में केस लॉस काफ़ी काम आते हैं, तो कुछ 30-40 केस लॉस कर लेना, मतलब मैंने कर लिया था. अभी उसके बाद जो था कि मैं उसके अलावा भी गवर्नमेंट स्कीम्स को भी कोट करता था, तो वो भी मेरा आई यूज दिस टेक्निक्स फॉर वैल्यू एडिशन इन माई एंसर्स ऑफ मेंस. सो दिस वॉज माई बेसिक स्ट्रेटेजी. सो टॉकिंग अबाउट माई टाइम लाइन फॉर माई मेन्स प्रिपरेशन, अभी मैं ऐसा वर्किंग कैंडिडेट था तो मैंने कुछ पहले से ही स्टार्ट कर दिया था, तो मेरा ऐसा कुछ 1 year का प्रिपरेशन नहीं था. आई थिंक इट वॉज स्प्रेड फॉर अराउंड लाइक 1.5 year और 2 years. तो anyways, what I would recommend is कि हो सके तो मेन्स का मोर और लेस सिलेबस कैन शुड और a candidate can try to finish more or less the syllabus of mains by December or like mid of January. क्योंकि mid of January से वो time आ जाता है कि जब हमारे candidate needs to focus more on prelims. So I think that would be the timeline that I would suggest. अभी मेरा timeline काफ़ी अलग था क्योंकि मैं work कर रहा था, अभी वो issue कुछ काफ़ी अलग हो जाता है. अभी फॉर एंसर राइटिंग के लिए बेसिकली क्या था कि मैं वैल्यू एडिशन के ऊपर बहुत कुछ यूज़ कर रहा था. फॉर एग्जांपल लेट्स से कोई भी एक इशू आ गया हो, लेट्स से एग्जांपल के लिए मैं बोल देता हूँ चैलेंजेस एसोसिएटेड विथ आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस. तो जो थीमेटिक टॉपिक्स तो सबको पता ही है कि वो पेस्टल होता है, मतलब पॉलिटिक्स, पॉलिटिकल इकोनॉमिक सोशल हो गया, उसके बाद टेक्नोलॉजिकल एनवायरमेंटल लीगल, तो वैसे टाइप के अभी और कुछ टॉपिक्स आप लोग खुद से सोच सकते हैं अपने आप से, ऐसे कुछ जैसे गवर्नेंस हो गया या फिर डेमोग्राफी रिलेटेड हो गया, तो वो सब आप सोच सकते हैं अपने आप से. तो यही कुछ थीम के ऊपर हम मेरा आंसर्स नॉर्मली फोकस था, नॉट फॉर ऑल आंसर्स बट दिस वाज यूजफुल इन अ लॉट ऑफ दोज आंसर्स दैट आई वाज राइटिंग. तो जब भी अभी AI के अराउंड पॉलिटिकल कुछ इशू है तो उसको मेंशन कर देता था, लेकिन वैल्यू एडिशन के तौर पे मैं क्या करता था कि कुछ स्टेटिस्टिकल डेटा या फिर कुछ रिपोर्ट आ गया हो कि लेट्स से इस कंट्री के ऊपर दे आर कमिंग अप विद सम लीगल फ्रेमवर्क्स जिसके थ्रू दे विल बी ट्राइंग टू रेगुलेट AI इन दैट कंट्री, तो वो मैं मेंशन कर देता था. अभी इकोनॉमी के लिए अगर देखा जाए तो जॉब लॉस हो सकता है AI के अराउंड, तो वहाँ पे कुछ ऐसा रिपोर्ट अगर है कि वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम का अगर कुछ रिपोर्ट है कि दिस मेनी अमाउंट ऑफ जॉब्स विल बी लॉस्ट बिकॉज ऑफ AI, तो आप वो भी कोट कर सकते हैं. तो दिस इज व्हाट आई मीन बाय वैल्यू एडिशन. जब भी आप कुछ स्टेटमेंट कर रहे हैं अपने मेंस के आंसर में, तो आपको उसको सब्सटेंशिएट भी करना होता है, और वो सब्सटेंशिएशन आप कर सकते हैं थ्रू ऑल द वैल्यू एडिशन पॉइंट्स दैट आई हैव सेड. फॉर एग्जांपल डेटा हो गया, रिपोर्ट्स हो गया, एनेक्डोट्स हो गया, उन सब के थ्रू आप अपना वो सब्सटेंशिएट करना कर सकते हैं. तो दिस वॉज माई बेसिक स्ट्रेटेजी फॉर आंसर राइटिंग एंड वैल्यू एडिशन. अभी
बाकी सब तो बेसिक को सबको पता ही है कि इंट्रोडक्शन अच्छा होना चाहिए, बॉडी में पॉइंटर्स के हिसाब से लिखना होता है, और कंक्लूजन में भी कुछ अच्छा वे फॉरवर्ड या फिर कुछ सोल्यूशन के हिसाब होना चाहिए, आंसर काफ़ी ऑप्टिमिस्टिक नोट पे एंड होना चाहिए, अगर पेसिमिस्टिक अलाउड है, पर अगर ऑप्शन है कि आप ऑप्टिमिस्टिक नोट पे ख़त्म कर सके आंसर को, तो आई वुड डेफिनेटली रेकमेंड कि आप ऑप्टिमिस्टिकली ही आंसर को एंड करें। अभी मैंने कितना मॉक्स दिया था फॉर मेंस, तो ये भी काफ़ी मेरे लिए मतलब ट्रिकी क्वेश्चन है, क्योंकि मैं वर्क कर रहा था, वैसे वर्किंग कैंडिडेट, तो मेरे पास टाइम कॉन्स्ट्रेंट था, तो मैंने कुछ 3-4 ऐसे मॉक्स ही लिखे थे, बट मैंने ज्वाइन कर लिया था टेस्ट सीरीज वगैरह, तो आई थिंक मैंने उसको ना लिखते हुए भी आई रिलाइड मच मोर ऑन एनालिसिस ऑफ द मॉडल आंसर्स दैट हैव बीन गिवन, और मैं ऐसे वैसे मैं ब्रेनस्टॉर्म कर लेता था कि अगर ये क्वेश्चन आएगा तो मैं ऐसे ऐसे लिख लेगा, तो इंस्टेड ऑफ एक्चुअली राइटिंग मैं वो ब्रेनस्टॉर्म से कंपेंसेट कर लेता था। आई वोंट रेकमेंड दिस टू एनीबॉडी, इफ दे हैव टाइम अवेलेबल तो डेफिनेटली यू शुड गो फॉर आंसर राइटिंग, क्योंकि उससे आपका स्पीड वगैरह भी आपको कंट्रोल में आ जाएगा, कितने स्पीड से लिखना होता है, और स्पीड के थ्रू अगर पेन के बारे में बात करें तो आई वॉज यूजिंग रेनॉल्ड्स ट्राइमैक्स पेन फॉर माई मेन आंसर राइटिंग। तो नोट मेकिंग के हिसाब से मैंने बेसिकली जो किया था कि बेसिक रिसोर्सेज तो सेम ही थे, लेकिन फॉर मीन्स मैं कुछ ऐसे कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के ऊपर कुछ ऐसे शॉर्ट नोट्स जरूर बना लेता था, कुछ अराउंड 1 पेजेस के अराउंड, लेकिन वो भी ऐसा नहीं था कि हर एक टॉपिक के लिए बनाने को मेरा ऐसा टाइम था, तो जो भी रिसोर्सेज थे उसी के अराउंड मैं बनाता था अवेलेबल, अगर कुछ वहाँ पे वैल्यू एडिशन करना है या फिर कोई पेज लगा के वैसे भी मैं कर लेता था। लेकिन जो मैं अलग करता था, व्हाट आई थिंक वाज डिफरेंट वाज दैट आई यूज्ड टू आफ्टर गोइंग फॉर लाइक अराउंड 5 or 6 राउंड्स ऑफ रिविजन ऑफ एनी स्टैटिक रिसोर्स दैट यू आर फॉलोइंग, तो आपको कुछ चीज़ें पता हो जाता है कि ये इन्फॉर्मेशन आपके लिए स्टेबल है या फिर वो वॉलेटाइल इन्फॉर्मेशन है। अभी ये बहुत ही इंडिविजुअलिस्टिक चीज़ है कि व्हाट मे बी वॉलेटाइल इन्फॉर्मेशन फॉर समवन मे नॉट बी अ वॉलेटाइल इन्फॉर्मेशन फॉर अनदर पर्सन, वो आपको खुद ही पता लग जाएगा कि वो चीज़ आपके लिए वॉलेटाइल है या नहीं आफ्टर गोइंग फॉर लाइक 4 or 5 राउंड्स ऑफ रिविजन। तो क्या होता था कि मेरे को जब पता चल गया कि ये चीज़ें मेरे लिए वॉलेटाइल है, तो मैं कुछ ऐसे छोटे छोटे नोट्स पे वो उसे क्वेश्चन एंड आंसर फॉर्मेट में लिख लेता था। तो लेट्स से कि सीपॉई म्यूटिनी फर्स्ट वेयर, तो ऐसे करके मैं क्वेश्चन लिख लेता था और उसी के नीचे मैं आंसर लिख लेता था, तो मैं उसको एक्टिवली रिकॉल करता था जब भी टाइम मिलता था। तो ऐसा हो जाता था कि मैं एंटायर पॉलिटी को पढ़ने के लिए लक्ष्मीकांत का हर बार मैं स्टेबल चीज़ें नहीं पढ़ता था, जो भी चीज़ें अगर वॉलेटाइल है तो मैं इसे छोटे नोट में लिख लेता था, तो जब भी मैं उसको रिवाइज कर लेता था तो ऐसा हो जाता था कि पूरा लक्ष्मीकांत ही रिवाइज हो गया है, क्योंकि बार बार आपको स्टेबल चीज़ें, मतलब मेरे ख्याल से बार बार स्टेबल चीज़ें पढ़ना भी उतना ठीक नहीं है, और फुल अगर पढ़ते रहते हैं तो आपको वॉलेटाइल चीज़ों के ऊपर आपको फोकस करने का कम टाइम मिल जाता है, क्योंकि यू बी स्टडिंग द सेम थिंग विद द सेम अमाउंट ऑफ कॉन्सेंट्रेशन। तो जब आप उसको सेपरेट कर देते हैं, सेग्रीगेट कर देते हैं वॉलेटाइल चीज़ों को, और उसके ऊपर आप स्पेशली फोकस करते हैं, तो यू आर गिविंग मोर एफर्ट इन दोज थिंग्स टू, एंड उसको कॉन्सोलिडेट होने को टाइम मिल जाता है। तो मैं वैसा करता था अपने नोट्स के अराउंड। अभी आई थिंक दैट आई ऑल्सो अप्लाइड दैट टू वैल्यू एडिशन स्टैटिस्टिक्स एंड ऑल, मतलब मैं स्टैटिस्टिक्स वगैरह भी ऐसे Q&A फॉर्मेट में लिख लेता था और उसको बहुत बार रिवाइज करता रहता था। तो दैट आई थिंक दैट एक्चुअली हेल्प मी इन रिवाइजिंग दोज स्टैटिक मटेरियल मल्टीपल अमाउंट्स ऑफ टाइम। अभी नोट को मैं मेरा ऐसा था कि ऑनलाइन या फिर ऑफलाइन ये वेरी करता रहता था, अगर कोई टॉपिक काफ़ी स्टैटिक सा टॉपिक है तो मैं उसको ऑफलाइन ही बना लेता था, क्योंकि उसको उतना भी ज़्यादा चेंज नहीं करना पड़ता है, लेकिन लेट्स से टॉपिक बहुत ही ज़्यादा डायनेमिक है, बहुत ही ज़्यादा मतलब चेंज होता रहता था, तो मैं उसको ऑनलाइन पे रखता था, क्योंकि ऑनलाइन की वजह से मतलब यू हैव दैट अपॉर्चुनिटी टू आप उसको जब भी चाहे उसको एक्सपैंड कर सके, उस पर बीच में आप ऐड कर सकते हैं, उसको डिलीट कर सकते हैं अगर कोई इन्फॉर्मेशन अपडेट हो गया होगा। तो आई थिंक मेरा अप्रोच काफ़ी हाइब्रिड सा था विद दिस रेस्पेक्ट, मैं आई डिड नॉट गो फॉर एन एब्सोल्युटली और एक्सक्लूसिवली ऑफलाइन और ऑनलाइन मोड। I had those based on whether the topic that is being discussed is a static topic or is it a dynamic topic. Okay, so for time management, जैसे मैंने already mentioned कर दिया कि I was working before the prelims, तो मेरे पास काफ़ी time constraint था, तो during that period मैं ऐसा करता था कि कभी कभार दिन को पढ़ लेता था, दिन मतलब job से आने के बाद normal जो evening का time होता था like from around 5 तो लेके 9 PM तक, और सुबह जाने से पहले कुछ 1-1.5 घंटा अगर हो सकता था तो पढ़ लेता था, या फिर सम डेज व्हाट आई यूज टू डू वाज दैट मैं कुछ पूरा नाइट ही पढ़ लेता था, मतलब अराउंड 2:30 बजे तक या फिर 3 बजे तक पढ़ लेता था, फिर सुबह उठ के सीधा जॉब को ही चला जाता था। लेकिन प्री के बाद
प्री के बाद जब मेरा जॉब खत्म हो गया तो मैं उसके बाद आई यूज टू गो फॉर अराउंड लाइक 8 or 9 hours ऑफ स्टडी पर डे. तो उसके दौरान आई डिवाइडेड दैट पीरियड फॉर लाइक करंट हो गया, न्यूज़पेपर वगैरह, और उसके बाद जो भी स्टैटिक चीज़ें थे उसको रिविजन करना, कुछ वैल्यू एडिशन करना, ऑप्शनल को भी टाइम देना था. तो डेट वॉज हाउ आई डिवाइडेड इट एज पार. अभी तो मतलब कुछ चीज़ें जो स्टैटिक होता था उसको कुछ दिन के 3 घंटे अराउंड 3-4 घंटे दे देता था, बाकी सब उसी के हिसाब से मैं डिवाइड कर लेता था बाकी सब टॉपिक्स के लिए. ओके, सो विथ रेस्पेक्ट टू डूज एंड डोंट्स, आई वुड से दैट डू विथ रेस्पेक्ट टू डू, वन थिंग इज कि आपको बहुत बार मल्टीपल रिविजन्स करना पड़ता है रिसोर्स को. ऐसा नहीं है कि मतलब अगर आप एक बार पढ़ लिए तो वो चीज़ आपके दिमाग में आ जाएगा, आपको मल्टीपल बार आप जब रिवाइज करेंगे तभी वो चीज़ें आपको कंसोलिडेट होगा. और वंस आपने कंसोलिडेट अगर नहीं किया है तो यू वॉन्ट बी एबल टू रिकलेक्ट दोज इन योर प्रीलिम्स एंड एट द सेम टाइम यू वॉन्ट बी एबल टू रिप्रोड्यूस दोज इन योर मेंस. सो आई थिंक नंबर वन डू इज डेफिनेटली रिविजन, एंड सेकेंडली फॉर मेंस आई वुड से इज वैल्यू एडिशन. तो जब अभी देखिए मेंस का जो आंसर्स होते हैं वो इट इज़ बेस्ड अपॉन हाउ गुड यू आर परफॉर्मिंग, और इट इज़ अ वेरी रिलेटिव स्किल, हाउ गुड यू आर परफॉर्मिंग और वट एवर एज यू कैन गेट इन योर मेंस आंसर राइटिंग, दैट इज वट विल help you in getting a higher rank. So I think that is that can be achieved through value addition. बहुत सारे data वगैरह आप collect कीजिए उसको, उससे आप उसको आप quote कीजिए at different points of time in your answer, जिससे आपका मतलब overall paper का impression अच्छा हो जाएगा, आपको marks अच्छे मिल जाएंगे. And with respect to don'ts, I would say कि don't keep on skipping like hopping from one resource to another. एक बार आपने अपना resource ऐसा fix कर लिया है, अभी यू नीड टू ट्रस्ट दैट रिसोर्स. अभी पहले ही में अब जब सोर्स को ऐसे चूज़ करते हैं तो तभी आपको थोड़ा सा जुडिशियसली करना पड़ता है. अभी एक बार चूज़ कर लिया है अच्छे से तो ऐसा नहीं है कि उसमें एक टॉपिक नहीं है तो आप पूरा रिसोर्स ही मतलब स्कैप ऑफ कर ले और फिर से आप कोई एक नए रिसोर्स की तरफ चले जाए, कुछ भी नहीं है, लैकिंग है. आप वहीं पर वैल्यू एडिशन कर लीजिए, वहीं पर पेज लगा के पेस्ट करके वहीं पर डाल दीजिए. तो आई थिंक दैट वुड बी द बिगेस्ट डोंट दैट आई हैव टू से विद रेस्पेक्ट टू दिस. एंड ऑल्सो हाँ, मतलब हिम्मत भी नहीं हारना चाहिए इन दिस बिकॉज इन दिस प्रोसेस, बिकॉज दिस जर्नी विल बी फुल ऑफ स्ट्रगल्स. देर विल बी मोमेंट्स जहाँ पे आपको अपने ऊपर ही डाउट आना, मतलब नॉर्मल सा बात है कि अपने ऊपर डाउट आता है कि होगा या नहीं होगा, देर इज सो मच ऑफ कॉम्पिटिशन. तो आपको अपना हिम्मत नहीं हारना है, बस हैव दैट सेल्फ कॉन्फिडेंस कि अगर आप एफर्ट्स देते रहेंगे तो इवेंचुअली थिंग्स विल वर्क आउट. अभी मेरे इंटरव्यू का बोर्ड था ऑनरेबल स्मिता नागराज मैम का बोर्ड था, तो मेरे को कुछ ऐसे अभी मेरा फर्स्ट प्रेफरेंस IFS था, तो मेरे को मेरे जो क्वेश्चंस थे वो मोस्टली दे वर रिवॉल्विंग अराउंड इंटरनेशनल रिलेशंस, एंड सिंस आई एम फ्रॉम मेडिकल बैकग्राउंड तो वहाँ से भी कुछ क्वेश्चंस थे. अभी जैसे एक क्वेश्चन जो इनिशियली मैम ने पूछा था, सिंस यू आर ए मेडिको हाउ विल यू यूज योर मेडिकल नॉलेज इन फॉरेन डिप्लोमेसी इफ गिवन ए चांस टू बी अ डिप्लोमेट. फिर उन्होंने पूछा कि अभी रिसेंटली वहाँ पे कुछ रेसलर्स के प्रोटेस्ट चल रहे थे, तो मैम ने बोला कि दिस सम पीपल आर सेइंग कि दिस सेंस अ वेरी बैड इमेज ऑफ इंडिया एट द इंटरनेशनल लेवल, तो व्हाट डू यू थिंक. तो मैंने उसका जवाब दिया. फिर मैम ने पूछा कि इफ़ गिवन एन अपॉर्चुनिटी टू बी अ डिप्लोमेट व्हाट वुड बी द इमेज दैट यू वुड लाइक टू प्रमोट ऑफ इंडिया. फिर मैम ने पूछा कि व्हाट डू यू थिंक, अभी आई एम नॉट सेइंग वर्बेटिम क्या पूछा था, अभी तो इतना याद नहीं है, लेकिन वट एवर आई कैन रिकलेक्ट उसके अराउंड ही मैं बोल रहा हूँ. फिर मैम ने कुछ पूछा कि हाउ डू यू थिंक इंडिया कैन इम्प्रूव इट्स रिलेशंस विद अदर इट्स नेबर्स, तुम क्या कुछ अलग करोगे, डू यू थिंक मतलब हमेशा अलग देशों का ही कुछ गलती होता है या फिर एट सम पॉइंट ऑफ टाइम हमको खुद के ऊपर ही देखना पड़ेगा. तो ऐसे कुछ क्वेश्चंस थे. आई थिंक इट वेंट फॉर मैम के अराउंड वेंट फॉर अराउंड 10 मिनट्स. माई टोटल इंटरव्यू वॉज फॉर अराउंड 30 मिनट्स. अभी उसके बाद सेकेंड मेंबर ने नेशनल एजुकेशन पॉलिसी के ऊपर कुछ पूछा, उसके बाद कुछ जैसे जनरल क्वेश्चंस पूछे कि डू यू थिंक ऑल प्रोफेशंस आर नोबल प्रोफेशंस, ऐसे करके. थर्ड मेंबर ने बेसिकली मेरे को फ्री ट्रेड एग्रीमेंट्स के ऊपर कुछ क्वेश्चंस पूछे थे. फोर्थ मेंबर ने मेरे को अभी राजस्थान में हुए हुए जो राइट टू हेल्थ बिल के अराउंड जो स्ट्राइक्स हुए थे उसके अराउंड क्वेश्चंस पूछे थे कि इश्यूज़ क्या है. उसके बाद इंडिया का रिलेशन विद ताइवान पूछा था कैसा है. उसके बाद जो फिफ्थ मेंबर थे वो न्यूक्लियर डिप्लोमेसी के ऊपर बहुत सारे क्वेश्चंस पूछ रहे थे. तो ऑल इन ऑल आई थिंक इट वाज फोकस्ड मोर ऑन इंटरनेशनल रिलेशंस एंड जो वहाँ के टॉपिक्स होते थे, और मेडिकल से भी कुछ ऐसे क्वेश्चंस थे. बट जो एनवायरनमेंट था वो काफ़ी कॉर्डियल था, कभी काफ़ी मतलब ऐसा कॉन्वर्सेशन टाइप का एनवायरनमेंट था, कुछ भी ऐसा कॉर्नर करने का या फिर वैसा टाइप का एफर्ट्स नहीं थे.
तो आई एक्चुअली एंजॉय द इंटरव्यू प्रोसेस अ लॉट. इट इज़ प्रोबेबली वन ऑफ द मोस्ट फन कन्वर्सेशन आई हैड. मोस्ट फन नहीं बोलेगा, लाइक इट इज़ प्रोबेबली वन ऑफ द मोस्ट एनरिचिंग कन्वर्सेशन दैट आई हैड विथ द बोर्ड. नॉट टॉकिंग अबाउट मॉक्स, जैसे मैंने ऑलरेडी बताया है कि आई वॉज वर्किंग एंड मेरे को कुछ ऐसे टाइम कॉन्स्ट्रेंट था, तो मतलब मैं उतना मॉक्स नहीं दे पा रहा था. देता था कुछ ऐसे बहुत ही लिमिटेड था, मगर इफ़ आई गिवन द चांस टू गिव देम अगेन, लाइक देन आई हैव डेफिनेटली गिवन मोर मॉक्स. अभी बट मैंने अवॉइड गिव अ लॉट ऑफ मॉक इंटरव्यूज, क्योंकि मेरा जो इंटरव्यू था वो थर्ड फेज में था, तो बहुत सारा टाइम मिल गया था. तो आई थिंक आई गिव अराउंड लाइक 10 मॉक्स और समथिंग, 10-11 मॉक्स. तो आई थिंक दैट हेल्प इन बिल्डिंग दैट कॉन्फिडेंस, दैट मैनरिज्म्स एंड लुकिंग एट द टॉपिक्स फ्रॉम मल्टीपल एंगल्स. आई थिंक दैट रियली हेल्प. अभी कितना मॉक और कहाँ से देना होता है, अभी आई थिंक आई वुड नॉट बी द बेस्ट जज ऑफ दैट थिंग, बिकॉज मैंने खुद ही बहुत ही कम मतलब मॉक्स दिया था. बट ऑनलाइन रिसोर्स, ऑफलाइन रिसोर्स दोनों में ही आई थिंक देर आर गुड क्वालिटी मॉक फॉर प्रीलिम्स एंड मेंस अवेलेबल. देर आर मोमेंट्स व्हेन आई फेल्ट लाइक प्रॉब्ली मेरे से नहीं होगा, काफ़ी टफ लग रहा है. तो इसके अराउंड मैं क्या करता था, मेरे को बेसिकली दो स्ट्रेटजीज में फॉलो करता था. फर्स्टली तो ये था कि आई हैड अ इमोशनल सपोर्ट सिस्टम, इट कंसिस्टिंग ऑफ माई मदर एंड माई फ्रेंड्स. जब भी मेरे को ऐसा स्ट्रेस होता था, सेल्फ डाउट होता था, तो आई यूज टू टॉक विथ देम एंड उनके साथ बात करने से दे गिव सम पॉजिटिव वाइब्स एंड एनकरेजमेंट कि तुम जस्ट अपना एफर्ट्स देते रहो, बाकी रिजल्ट जो होगा वो देखा जाएगा बाद में, अभी तुम बस अपना पढ़ाई करते रहो. एंड सेकेंडली ये था कि मेरे को फुटबॉल देखने में इंटरेस्ट था, तो आई यूज टू वॉच फुटबॉल मैचेस ऑन एवरी और वीकेंड एंड लाइक जब भी वेडनेसडे या थर्सडे को चैम्पियंस लीग मैच होता था तब भी रात देर रात तक मैं मैच देखता था. तो आई थिंक दोज वे द टू फैक्टर्स विच हेल्प मी डील विथ माई स्ट्रेस एंड एंगजाइटी ड्यूरिंग दिस जर्नी. अभी आजकल बहुत सारे डिस्ट्रेक्शंस होते हैं, सोशल मीडिया इज वन ऑफ द मोर डोमिनेंट फैक्टर्स जो बहुत ज़्यादा डिस्ट्रेक्शंस क्रिएट करते थे. एंड विथ रिस्पेक्ट टू मी, एक्चुअली डिड नॉट कट ऑफ टोटली फ्रॉम सोशल मीडिया, ऐसा टोटली तो नहीं किया था, बट हाँ मैं बहुत ज़्यादा रेस्ट्रिक्ट कर दिया था अपना सोशल मीडिया में प्रेजेंस या फिर इंटरेक्शन. मैं ऐसे ऐप्स वगैरह डिलीट कर देता था अपने फ़ोन से, तो और जो गूगल क्रोम का जो मतलब वहाँ से अगर इंटरफेस पे जाते तो वो इंटरफेस इतना भी ज़्यादा फ्रेंडली नहीं होता ऐप के कंपैरिजन में. तो डेट वॉज वन स्ट्रैटेजी डेट आई यूज. उसके ऊपर से आजकल तो बहुत सारे जैन मोड वगैरह मिल जाते हैं मोबाइल पे ही, जहाँ पे आप ऐसे मतलब फ़ोन को ही ऑफ कर सकते हैं कुछ टाइम के लिए कि आप उसको एक्सेस ही ना कर पाए. तो आई थिंक दैट येस, इट इज़ डेफिनेटली रिक्वायर्ड टू रेस्ट्रिक्ट द यूज़ ऑफ सोशल मीडिया, क्योंकि बट इट शुड नॉट बी एट द कॉस्ट ऑफ दैट कि आप वहाँ से कुछ बेनिफिट ना उठा रहे हैं. यू शुड ऑलवेज ट्राई टू गेट सम सॉर्ट ऑफ बेनिफिट फ्रॉम सोशल मीडिया. जैसे मैं यूट्यूब से बहुत सारे वीडियोज़ देखता था, एनालिसिस वीडियोज़ वगैरह, तो इट मोर डिपेंड्स मोर अपॉन द जुडिशियस यूज़ ऑफ सोशल मीडिया रादर देन टोटली कटिंग इट ऑफ. विथ रेस्पेक्ट टू कोचिंग, आई डोंट थिंक दैट दिस इज़ एन एब्सोल्यूट नेसेसिटी. मतलब आई थिंक यू कैन डेफिनेटली ट्राई इट ऑन योर ओन. सेल्फ स्टडी से बहुत कुछ हो जाता था, जैसे मैं ही बहुत सारे सेल्फ स्टडी के ऊपर डिपेंड करता था. लेकिन हाँ, जैसे मैं जॉब कर रहा था तो मेरे पास कुछ टाइम इशू थे, तो मैंने अपने गाइडेंस के लिए एक ऑनलाइन कोचिंग जरूर ज्वाइन कर लिया था. अभी मैं नहीं बोलेगा कि उसके इट इज़ उसका कोई ऑल्टरनेटिव नहीं है, बट हाँ थोड़ा सा गाइडेंस मिलने से क्या होता है कि आपको कुछ ट्रायल एंड एरर, बिना ट्रायल एंड एरर की ही आपको कोई गाइड कर देता है कि आप ऐसे पढ़िए, तो थोड़ा सा तो हेल्प जरूर हो जाता है. बट आई वोंट से कि उसका ऑल्टरनेटिव नहीं है. अगर आप अपने टाइम अपने हिसाब से एफर्ट देते हैं, टाइम देते हैं, तो आप कैन तो आई थिंक यू कैन डेफिनेटली गेट टू दैट पॉइंट, नो एंड नो कि व्हाट क्या करना है और क्या नहीं करना है. नाउ दिस यूपीएससी जर्नी इज डेफिनेटली फुल ऑफ हाईज एंड लोज. अभी हाई के बारे में अगर बात करें तो आई थिंक मतलब हाईएस्ट पॉइंट वॉज प्रोबेबली जब मैंने मेंस क्लियर किया था. अभी दिस वॉज माई फर्स्ट अटेम्प्ट एट यूपीएससी. तो लोज तो ऐसा रिजल्ट के हिसाब से ऐसा लोज हिट नहीं हुआ, बट ऑब्वियसली देयर आर सो मेनी लो पॉइंट्स कि जहाँ पे आपको अपने ऊपर ही डाउट होना शुरू हो जाता है कि मेरी मे बी मेरे से नहीं होगा, बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट लगता है, एक तरफ से पढ़ रहे हैं एक तरफ से भूले जा रहे हैं. तो डेफिनेटली दोज आर सम लो पॉइंट्स दैट इट कैन हिट, बट आई थिंक यू शुड स्टे ट्रू टू द प्रोसेस. आप अपने अपने हिसाब से बस एफर्ट देते रहिए, बस अपने काम करते रहिए, रिजल्ट के ऊपर ज़्यादा फोकस ना करें. यू गिव योर बेस्ट एंड डू इट इन अ राइट वे. हार्डवर्क के साथ आप डेफिनेटली आप एक स्मार्ट वर्क भी आपको करना पड़ेगा, क्योंकि अभी वहाँ पे सिलेबस ही इतना बड़ा है कि कंप्लीट करना बहुत मुश्किल हो जाता है.
तो कुछ आप अपने हिसाब से जब आप थोड़ा एफर्ट देंगे, कुछ स्मार्टली करेंगे तो डेफिनेटली थोड़ा बहुत स्ट्रेस डेफिनेटली कम हो जाता है मेरे हिसाब से। टॉकिंग अबाउट इंपॉर्टेंस ऑफ प्लान बी, अभी मेरा सिचुएशन ऐसा था कि मैं ऑलरेडी एक MBBS ग्रेजुएट था, तो मेरा प्लान बी असल में रेडी था कि अगर ये नहीं होगा तो मे बी आई विल गिव अनदर अटेम्प्ट और टू, लेकिन अगर वो भी नहीं होता है तो मे बी आई वुड हैव गॉन बैक टू मेडिकल प्रैक्टिसिंग एज ए डॉक्टर। एंड इन दिस रिस्पेक्ट व्हाट आई फेल्ट वाज दैट हैविंग अ प्लान बी was actually kind of, it gave me a cushion factor to work upon harder, कि मेरे को पता था कि ऐसा टेंशन नहीं होता, कुछ एक्स्ट्रा स्ट्रेस नहीं आ जाता, मतलब डू और डाई सिचुएशन टाइप नहीं हो जाता है। तो फॉर सम प्लान बी हैविंग ए प्लान बी माइट वर्क, वाइल फॉर सम ऐसा भी हो सकता है कि अगर वो अपना प्लान बी ना रखे तो दैट माइट पुश देम टू गिव द बेस्ट दैट दे हैव इन दैट प्लान ए इटसेल्फ। अभी मेरा सिचुएशन में ऐसा था कि मेरा प्लान बी ऑलरेडी पहले से ही रेडी था, इट वॉज मतलब लेड था तो उसका क्वेश्चन मिल गया था। तो आई थिंक इट इज़ हाईली इंडिविजुअलिस्टिक थिंग कि उसको प्लान भी रखना चाहिए ही नहीं। आई थिंक वन कैन बी द बेस्ट जज ऑफ हिज ओन सिचुएशन। एंड एडवाइस टू फ्यूचर कैंडिडेट्स डेट आई वुड लाइक टू से इज़ दैट फर्स्टली हैव अ सेल्फ बिलीफ इन योर सेल्फ, दैट that self belief is very important because that is that will be the only thing that will keep you pushing through this whole process. Secondly, work hard, but at the same time you need to work smart because the job syllabus is very fast and you have to know what to study and at the same time what to avoid. And thirdly, also you need to develop some sort of mental resilience because this journey mein bahut sare highs and lows aate hain, so you have to have that mental resilience ki no matter कि अब जितने बाद यू फॉल यू नीड टू हैव दैट करेज कि आई पिक माई सेल्फ अप एंड देन की स्टार्ट मूविंग फॉरवर्ड। विद दिस आई वुड लाइक टू एंड माई सेशन एंड थैंक्स टू DKT एंड विशिंग ऑल द फ्यूचर एक्सपीरियंस ऑल द बेस्ट।